So good afternoon, everyone. I hope you guys are doing well and your preparations are going good too. So we can see that some of you have already joined us here. Paras, Priya, Sukanya, Bridge Bala, good evening. Good afternoon, actually. It's not evening yet. So good afternoon, everyone. I hope you guys are doing well. Apoorv, Trekker, good afternoon, everyone. So chalo, let's quickly start the session. Today's session, as you know, is based on puzzles, okay? So we will be checking out some puzzles which are important for your upcoming examination. So good afternoon, guys. Good afternoon, everyone. But before that, one very small request to everybody that please share the stream once with your friends as well so that they know that the class has started. Okay, jaldi se ek bar sabke saath share kar do. Nisha, Vishnu, good afternoon. Good afternoon, everyone. So chalo, let's quickly start the session. But before that, I hope that everybody has already downloaded the app for Olive Board. And also you must have subscribed to the official channel of Olive Board. That is, if you have not downloaded the app, go to Play Store. Play Store pe jao, abhi download karo, right? And rate also. And also, if you have not subscribed to the channel, you can see there is an option to subscribe. Do subscribe the channel to get the regular updates and classes for this. Okay? मैम आज 3 बजे बिल्कुल अमरोथ बिकॉज वी आर हैविंग अ मैराथन सेशन टुडे वी विल बी डूइंग मोर पजल्स राइट सो टुडे वी हैव 3 to 5 आज 3 से 5 आपका क्लास है ठीक है तो चलो लेट्स क्विकली स्टार्ट हियर वर्षा वेरी गुड इवनिंग गुड आफ्टरनून सृष्टि गुड आफ्टरनून एवरीवन चलो ओके एंड ऑल्सो आई होप यू आर अवेयर ऑफ दीज 4 books दैट इज वी हैव पजल मीनिया फॉर पजल्स डेटा इंटरप्रिटेशन डीआई डीकोडेड फॉर योर डेटा इंटरप्रिटेशन इंग्लिश सिंप्लीफाइड फॉर इंग्लिश एंड ऑल्सो जीके ब्लास्ट फॉर योर जीके स्टफ सो डू चेक इट आउट इट इज अवेलेबल ऑनलाइन ऑन एमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट ठीक है तो ये अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है डू चेक इट आउट वेरी गुड बुक्स डू रीड आउट द रिव्यूज एज वेल ऑफ अदर यूजर्स यू विल सी दैट यस एब्सोल्युटली इट्स अ ग्रेट बुक अक्षता रोमा रामाकृष्णा वेरी गुड आफ्टरनून सो प्लीज लेट मी नो आर वी रेडी फॉर द पजल्स हियर एवरीवन जल्दी से बता दो पजल्स के लिए रेडी है देन वी विल गो टू द पजल्स राइट द फर्स्ट क्वेश्चन दैट वी विल बी डूइंग फर्स्ट 2-3 क्वेश्चंस एब्सोल्युटली डायरेक्टली इजी देन वी विल जस्ट इंक्रीज द लेवल अ बिट ठीक है रेडी एवरीवन चलो ओके फर्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन Let's quickly make the arrangement here. Very easy question. Should not take more than 2 minutes, right? A very, very easy question here. Jaldi se iska answer bataiye. Yes, ready, get set, go. So let's absolutely check this out that how this has to be done. Kis tarah se iska arrangement banega? Jaldi se isko banaiye. डन डन चलो डन वेरी इजी क्वेश्चन राइट व्हाट इज द अरेंजमेंट दैट वी आर गेटिंग वेयर इज ए यस एब्सोल्युटली दैट वुड बी द राइट आंसर एल ओ के बी आर ई एंड डी ए दैट्स एब्सोल्युटली राइट गुड आफ्टरनून मनीषा सो लेट्स क्विकली चेक इट आउट राइट अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन हियर सो वी हैव 4 फ्लोर्स इन हियर 4, 3, 2 and 1 एंड वी हैव 2 फ्लैट्स दैट इज 1 and 2 ठीक है तो इसको चेक करते किस तरह से करना है ठीक है लेट्स सी इट इज गिवेन डी लिव्स ऑन द फर्स्ट फ्लोर सो डी हैज टू बी हियर देयर इज 1 फ्लोर बिटवीन डी एंड बी दैट मीन्स बी हैज टू बी ऑन फ्लोर नंबर 3 ऑल्सो बी हैज टू बी टुवर्ड्स द ईस्ट ऑफ के सो यू कैन सी बी एंड के विल बी लाइक दिस ठीक है श्रुतांशु वेरी गुड आफ्टरनून एंड ऑल्सो नागाराजू गुड इवनिंग गुड आफ्टरनून ई लिव्स इमीजिएटली बिलो बी ऑन द सेम साइड ऑफ द बिल्डिंग सो दैट मीन्स ई हैज टू बी हियर नाउ देयर इज 1 फ्लोर बिटवीन ई एंड ओ एंड एल लिव्स टू द वेस्ट ऑफ ओ सो दैट मीन्स ओ हैज टू बी ऑन दिस फ्लोर हियर एंड एल हैज टू बी टुवर्ड्स द वेस्ट दैट मीन्स एल एंड ओ विल बी लाइक दिस फाइनली वी हैव ए लिव्स बिलो R but on different sides of the building so you can see the only possibility will be A is below R so if A is here R is here that means D has to be here because D was there on the first floor
Okay, so this will be the final arrangement that you guys should be getting. Very good afternoon, Aman. Are we clear about this particular question, guys? Very, very easy to question start with, right? Chalo, next question on your screen. Let's increase the level now. Let's check it out. Chalo, triangle-based arrangement. Let's see. हाँ चलो उसका वो चेंज कर लेंगे. देर इज ग्राउंड फ्लोर. ओके हैव वी डन समथिंग रॉन्ग. डी लिव्स ऑन द फर्स्ट फ्लोर. अच्छा द फ्लोर्स आर ग्राउंड टू थर्ड. ओके दिस विल बी योर ग्राउंड हियर. ओके देन वी हैव मेड अ मिस्टेक आई गेस. 1 2 3 तब तो गड़बड़ हो जाएगा. तब तो ये आंसर नहीं आना चाहिए. हाँ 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 फिर तो ये गलत हो जाएगा. देन इट विल नॉट बी द राइट आंसर. ड्यू वेरी गुड इवनिंग. आई हैव टेकन 1 2 3 4. 1 2 3 4 के हिसाब से ये आंसर आएगा. ग्राउंड के हिसाब से ये आंसर नहीं आएगा. सो ऑल दोज हु गॉट द सेम आंसर गाइज वी गॉट अ -0.25 हियर. राइट गड़बड़ हो गया. -0.25 भी नहीं -2.25. बहुत गड़बड़ हो जाएगा. चलो ठीक है चेक कर लेते. ठीक है वॉट इज गिवेन हियर लेट्स चेक. So it is given D lives on the first floor. That means D has to be here, right? This is your first floor. This is ground floor. Now there is one floor between D and B. That means B has to be here. Now B lives to the east of K. So B has to be towards the east of K. E lives immediately below B. So E has to be here. Now we have this one that is E. There is one floor between E and O. And L is to the west of O. So you can see L has to be towards the west of O. Something like this. And finally we have this R and A. That is A has to be below R. So this will be the arrangement. Okay, dekho kitna alag hai. So this is absolutely different. Okay. चलो तो ये चीज ध्यान रखना. ठीक है वी डिड नॉट रीड दिस दैट वी हैव टू टेक ग्राउंड फ्लोर टू थर्ड फ्लोर. ओके यस वी हैव मेड द सेम मिस्टेक. तो ध्यान से ठीक है दिस हैपेंस. ओके बिल्कुल. तो यहां पर इसको रीड करना बहुत जरूरी होता है. दैट इज वी हैव टू रीड व्हाट इज द नोटेशन. यहां पर नोटेशन रीड नहीं करोगे और 1 2 3 4 बनाओगे तो आंसर गलत हो जाएगा. राइट सो दिस इज नॉट द राइट नोटेशन दैट वी हैड टेकन. वी हैड टू टेक ग्राउंड टू थ्री. ठीक है ग्राउंड टू थ्री होगा. चलो एवरीबडी क्लियर विद दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन प्लीज लेट मी नो. एवरीवन जिसका भी गलत आया था अब सही कर लिया ना. ठीक है बी केयरफुल. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेट्स ट्राई. Yes, Rupal, you were absolutely correct. Actually, होता क्या है ना कि when we see these easy question, we tend to miss out the important information, right? हम उसमें पहला paragraph छोड़ देते हैं कि इसमें तो क्या ही अलग हो सकता है. But that can lead to absolute different answer. Okay? So do not leave the first paragraph. That is important. Sometimes important hints are there in that particular paragraph. चलो वंस यू कंप्लीट द क्वेश्चन यू नीड टू टेल मी हु आर द वंस हु आर सीटेड एट द कॉर्नर्स. ठीक है कॉर्नर्स पे कौन बैठा है एंड द वंस दैट इज विच कार्स डू दे हैव. राइट तो कार्स एट द कॉर्नर एंड द पर्सन्स एट द कॉर्नर दैट यू नीड टू टेल मी.
Done. Okay, Trekker says done. So Trekker, what is the answer? Who are the ones who are seated at the corners and which cars do they have? The persons who are at the corner, okay, and the cars they have. Who are the ones who are at the corner, Trekker? क्या आंसर आ रहा है? कॉर्नर पे कौन है? डी फियाट, सी फरारी एंड एच ऑडी. ओके, सो डी सी एंड एफ. एच ऑडी, एच का ऑडी है. ओके, वी आर गेटिंग डिफरेंट आंसर आई गेस. ओके, डोंट वरी, वी विल चेक इट आउट. ठीक है, सो यू नीड टू टेल मी. स्नेहा ऑल्सो हैज कम्प्लीटेड. सो स्नेहा, यू हैव टू टेल मी हु आर द वंस हु आर सीटेड अलॉन्ग द कॉर्नर्स एंड विच कार्स डू दे हैव, राइट? कौन सी कार है उनके पास? एच सी एंड डी. ओके, विल चेक इट आउट, राइट? विल सी, लेट्स सी. ठीक है, इसको कंप्लीट करते हैं. ओके, सो डी सी एंड डी इज फियाट, सी इज मारुति एंड डी अगेन हैज बीएमडब्ल्यू. बीएमडब्ल्यू किसके पास है? एच के पास है. अच्छा चलो इसको कंप्लीट करते हैं, राइट? वी विल सी दैट व्हाट हैज टू बी डन हियर, डोंट वरी. ओके, सो लेट्स ट्राई. व्हाट इज गिवन हियर? एट पर्संस आर सीटेड अराउंड अ ट्रायंगुलर टेबल फेसिंग इनवर्ड सच दैट एवरीबॉडी इज फेसिंग इनवर्ड हियर सच दैट वन पर्सन वाज सीटेड एट ईच कॉर्नर, टू पीपल ऑन टू ऑफ द एजेस एंड वन ऑफ द एजेस हैज ओनली वन पर्सन. दैट मीन्स two people have two edges have two persons each, right? That means four, and then one person along one of the edges, right? So that is your five, and then three persons along the corners, so that's a total of eight, right? That is the arrangement that we should have. Okay, let's check it out. Don't worry Sneha, we'll see. Okay, so let's quickly complete this question. Let's have a look at this. What is given here? The person who had Honda car and A were not seated on edge. तो यहाँ पर fixed information कौन से part से मिलेगा? Which is that particular part which is giving you a fixed information here? If you check it out, it is given E was seated alone on one of the edges and is second to the right of the person who had Honda car. So we know that E has to be alone, right? E is at a edge and E is the only person who is seated along the edge on that particular edge. That means E will be this person here. So you can see E was seated alone on one of the edges and he is second to the right of person who has Honda. That means Honda will be this person. Okay, so ye Honda aa gaya. Now what is related to E or Honda? Let's quickly check it out. It is given the person who had Honda car and A were not seated on the same edge. So Honda and A should not be on the same edge. And also it is mentioned that A was seated on the edge and was to the immediate left of the person who had an Audi car. So you can connect it now. That is A has to be along one of the edges, but he should not be on the same edge as Honda, right? Apoorv, the question was who are at the corners and which car did they have? Okay, the corners ye hona chahiye tha, theek hai? So you can see that A can be this person or A can be this person. We will take both the cases, theek hai? Dekh lete kya kya case aa raha hai. So A can be either of the two persons and A has to be towards the immediate left of Audi. So you can see Audi will be this one. And in this case, Audi will be this one because he is towards the immediate left of Audi. Who is sitting at the corner? Yes, that is the question here. D Tata, okay, A BMW and C Honda. Now we are getting different answer, I guess. Okay, theek hai, chalo check kar lenge. Theek hai, we are getting different answers. Don't worry, we will see. Okay, so these are the two possibilities that we are getting. Now after that, what is related here? Let's check it out, right? A mil gaya, E mil gaya. Now do we have anything that is connected to these points? Let's check it out. Okay, the person who had a Maruti car was seated second to the left of person who had Audi and second to the right of the person who had a Tata car. So we can see that Maruti has to be second to the left of Audi. So that means this will be your Maruti, right? So Maruti is second to the left of Audi. Honda to side par hai already. Yes, Honda is already there at side. So you can see that Maruti has to be second to the left of Audi and, right? And hai yahan par. Theek hai? And hai matlab we are talking about Maruti itself. So Maruti has to be second to the left of Audi
and second to the right of Tata. That means in the first case, E will be having Tata here. In this case, Audi is second. Maruti is second to the left of Audi, right? This will be your Maruti here. Maruti is second to the left of Audi and he is second to the right of Tata. That means is case mein Tata kahan hoga? Tata yahan par aayega, theek hai? C, D and F will be at the corner. Maybe that's the right answer. We will check it out, right? We are getting different answers here. Sabke answers alag alag aa rahe hain. Okay, we'll check what should be the answer. Don't worry. Okay, I'll just remove myself from the screen taki thoda sa yahan par clear dikhe aapko question. Okay, so these are the two possibilities that you are having. Now what is given? Okay, Tata tak ho gaya. Now the person who had BMW was second to the left of G who had a Ford car. G was not seated at the corner. So that means G has to be at one of the sides. So up first wale case mein G ko side mein bethana hai. So you can see that G who is having a Ford car and has to be at a side will be here only, that is G and Ford. सेकेंड वाले केस में भी देखो जी फोर्ड यहीं पर आ सकता है. जी हु इज हैविंग अ फोर्ड. नाउ कनेक्टेड टू द रेस्ट ऑफ द पार्ट, दैट इज द पर्सन हु हैड बीएमडब्ल्यू इज सेकेंड टू द लेफ्ट. सो यू कैन सी यहां पर बीएमडब्ल्यू ए के पास आ जाएगा. फर्स्ट वाले केस में तो ठीक है, बट सेकेंड वाले केस में वी कैन नॉट प्लेस बीएमडब्ल्यू बिकॉज ऑडी इज ऑलरेडी हियर. दैट मीन्स दिस केस बिकम्स इनवैलिड एंड द फर्स्ट केस विल बी द राइट वन. ठीक है, फर्स्ट आपका बिल्कुल सही होगा. Now what is given? The person who had a BMW car was second to the left of G. That is already done. Okay. अब क्या दे रखा है? Let's check it out. One of the persons was F. Okay. We'll check it out कि एक person F है. उसको हम बाद में place करेंगे. Now C was second to the right of H. Okay. So C has to be second to the right of H. कहाँ कहाँ कर सकते? We have a lot of positions for that. We will check that out. Now D was seated immediate right of B. So D has to be immediate right of B, but did not have Maruti. So you can see that D cannot be this person because he cannot be Maruti. मैम, वाई इज होंडा कंसिडर्ड ऑन एज? बिकॉज इट इज गिवन हियर दैट होंडा इज ऑन एज, राइट? ये तो दे रखा था ना, दैट इज नॉट गिवन ऑन द एज, इट वॉज गिवन हियर, राइट? दैट इज ई वॉज सीटेड अलोन ऑन वन ऑफ द एजेस एंड ही इज सेकेंड टू द राइट ऑफ पर्सन हु हैड होंडा. दैट मीन्स दिस इज ई, राइट? ये ई है तो सेकेंड टू द राइट ऑफ होंडा तो एच ही एज पे ही आएगा ना. ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर. इज इट क्लियर? प्लीज लेट मी नो, डू वी हैव एनी कन्फ्यूजन? या इतना कन्फ्यूजन क्यों है? ई को अकेले बैठाना था, राइट? सो ई हैज टू बी ओनली वन ऑफ द पर्सन. ठीक है, तो ई अकेले बैठा है, दैट इज गिवन. ई वॉज सीटेड अलोन. ओके, बी केयरफुल विद दिस वर्ड हियर, दैट ई वॉज सीटेड अलोन हियर. ओके, सो यू कैन सी कि ई को यहां पर करोगे तो होंडा हैज टू बी अलोंग द एज. So now you can see that we have to place this, that is C was second to the right of H, D was seated immediate right of B but did not have Maruti. That means D has to be this person, he has to be immediate right of B, so B has to be this person. So D was seated immediate right of B but did not have Maruti. Ye ho gaya. The person who had Fiat was seated second to the right of Ferrari. So Fiat has to be second to the right of Ferrari. So you can see Fiat and Ferrari will be like this. ठीक है, तो ये आपका आएगा आंसर. इस तरीके का अरेंजमेंट बनेगा. And now we had to place C was second to the right of H. So C was second to the right of H will be like this. And one of the persons is F. So F will be here. So this will be the final arrangement that we have here. Are we clear? Please let me know. Do we have any doubts in here? Everybody clear? सबको समझ में आया कि नहीं? Please बताइएगा. So the persons who are there at the corner are C, D and F, such that C is having Audi, D is having Ferrari and your F is having Fiat. Is it clear? Everybody? ठीक है, किसी को कोई doubt हो please बताइएगा. Easy सा question था, हम थोड़ा सा confuse हो गए, है ना? चलो कोई बात नहीं, विल गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ वेरी क्विकली. नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन, लेट्स क्विकली चेक दिस आउट. चलो जल्दी से इसको ट्राई करो. आई विल कम बैक ऑन द स्क्रीन हियर. चलो ट्राई. मैम, आई वन द स्कॉलरशिप फ्रॉम टेस्ट कंडक्टेड 13 to 14 July एंड ऑल्सो सबमिटेड द डॉक्यूमेंट्स, पर ऑलिव बोर्ड की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला, वॉट टू डू नाउ? विकास देखो,
फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स फ्रॉम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, देखो विकास बार बार वही लिखने से नहीं होगा, ठीक है? देखो फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स हु वर एट द टॉप फ्रॉम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी विल बी गेटिंग 100% स्कॉलरशिप, राइट? देयर वर मोर देन 100 पीपल हु हैड अप्लाइड, सो इट इज नॉट नेसेसरी दैट एवरीबडी फ्रॉम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हु हैज गिवन अ डॉक्यूमेंट एंड हैज अप्लाइड हैज गिवन द अटेम्प्टेड द एग्जामिनेशन विल गेट अ डेफिनेट स्कॉलरशिप, राइट? 100% सबको नहीं मिलेगा, फर्स्ट 100 का था, ओके? सो इफ यू हैव सबमिटेड इट, डोंट वरी, इफ यू आर इन दैट टॉप 100, दे विल टॉक टू यू अबाउट दैट, ठीक है? डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है? तो अगर आप उन टॉप 100 में हो, दे विल एब्सोल्यूटली कॉन्टैक्ट यू, डोंट वरी. मुझे 60% मिला है, दैट्स अ गुड वन पारस, यू मस्ट हैव डन वेरी वेरी वेल. गुड आफ्टरनून ज्ञान. माय रैंक वाज 47, सो डू नॉट वरी विकास, इफ योर रैंक वाज 47 दैट मींस यू शुड बी कॉन्टैक्टेड, ओके? डोंट वरी, टॉक टू मी ओवर टेलीग्राम, गिव मी योर दिस वन सब्सक्रिप्शन आईडी और वट एवर यू हैव, राइट? लेट मी नो योर टेलीफोन नंबर, आप अपना टेलीफोन नंबर मुझे मेंशन कर दो, टेलीग्राम पे भेज दो, आई लेट द पीपल नो टू टॉक टू यू, राइट? टेलीफोन नंबर या फिर योर ईमेल आईडी, वट एवर ईमेल आईडी यू हैव यूज्ड, राइट? सो डोंट वरी, देन यू विल बी कॉन्टैक्टेड फॉर श्योर, बट अगेन आई विल टॉक टू द टीम एंड आई विल टेल देम टू कॉन्टैक्ट यू, डोंट वरी अबाउट दैट, यू विल बी गेटिंग, ओके? वी कीप आर प्रोमिसेस, डू नॉट वरी अबाउट दैट. चलो ट्राई दिस आउट वेरी क्विकली, अ गुड क्वेश्चन हियर. सो दिस इज अ क्वेश्चन विच इज बेस्ड ऑन योर डेजिग्नेशंस, ओके? डेजिग्नेशन बेस्ड क्वेश्चन है, चेक दिस आउट. यू आर मोस्ट वेलकम विकास. No, no, there is a separate senior officer. Apoorv, you check. There is a senior officer too, right? Ek designation senior officer ki bhi hai. Yes. So it says that R is seated adjacent to the senior officer. So senior officer is a separate designation that has been provided here. Okay. नो इशूज, आई ऑल्सो मेड द सेम मिस्टेक अपूर्व. जब मैंने पढ़ा था तो मुझे भी लगा कि सीनियर मतलब क्या होना चाहिए, इमीजिएट, उसका इमीजिएट सीनियर, बट देन आई सॉ दैट यस देयर इज अ सीनियर ऑफिसर ऑल्सो, तो दैट हैपन्स, राइट? सो दैट अगेन इज द सेम थिंग दैट वी हैव टू रीड द कॉमन टेक्स्ट वेरी वेरी केयरफुली. दीपेंद्र, देखो मेरे पास क्वेश्चन तो हिंदी में नहीं है लेकिन मैं एक्सप्लेन कर दूंगी, ठीक है? तो जहां भी आपको दिक्कत आती है समझने में तो आप मुझे बता देना, मैं हिंदी में बता दूंगी आपको, ठीक है? डोंट वरी दीपेंद्र, मैं वही बोल रही हूँ कि आपको जहां भी दिक्कत आती है ना समझने में आप मुझे बताइएगा, मैं हिंदी में एक्सप्लेन कर दूंगी आपको. Question, you can let me know who is the senior officer. We were talking just about the senior officer here. So let me know who is the one who is the senior officer here. Kaun hai senior officer? S. So S is the senior officer.
चलो स्नेहा का आंसर ऐसा आ रहा है, वी विल वेट फॉर फ्यू मोर आंसर्स एंड वी विल सी. गायत्री का यू आ रहा है, अमन का वी आ रहा है, प्रिया इज डन. प्रिया आपका सीनियर ऑफिसर कौन आ रहा है, हु इज द सीनियर ऑफिसर? ओके सो श्रुतांशु का सीनियर ऑफिसर एस आ रहा है. ओके गायत्री इज गेटिंग यू. प्रिया व्हाट आर यू गेटिंग, सीनियर ऑफिसर कौन है? दीपेंद्र चलो आई ट्राई राइट, आई ट्राई टू हैव द क्वेश्चंस इन हिंदी एज वेल. मैं देखती हूँ कि क्या कर सकते हैं उसके लिए, मैं बात करूंगी, डोंट वरी. अच्छा चलो जल्दी से बताओ, एस इज सीनियर ऑफिसर. ओके एवरीबडी इज गेटिंग एस एज सीनियर ऑफिसर. टी, अच्छा अब एक और आ गया टी. सो हमारे पास यू है, वी है, एस है, टी है. अभिषेक वेरी गुड इवनिंग. टी, आई एम गेटिंग टी, आई वॉज ऑल्सो गेटिंग टी. मेरा भी टी ही आ रहा था सीनियर ऑफिसर. हम चेक करेंगे ठीक है, विल विल सी वेदर टी इज द राइट आंसर और एस इज द राइट आंसर. मेनी ऑफ यू आर गेटिंग एस. एस कन्फर्म मैम. अच्छा चलो ठीक है, लेट्स लेट्स चेक. ठीक है एक बार चेक करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आना चाहिए. माई ऑल फ्रेंड्स वॉन्ट मैम. ओके दीपेंद्र आई टॉक टू देम राइट, आई सी वॉट कैन बी डन फॉर द हिंदी पार्ट. रमावत वेरी गुड इवनिंग. गुड इवनिंग गाइज, गुड इवनिंग एवरी वन. तो चलो शुरू करते हैं सेशन को, शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को. ठीक है टी इज द सीनियर ऑफिसर. अच्छा चलो ठीक है, एस है कि टी है एक बार चेक करेंगे. ठीक है लेट्स सी, लेट्स लेट्स चेक. ओके लेट मी रिमूव माई सेल्फ फ्रॉम द स्क्रीन फॉर अ वाइल, ताकि थोड़ी सी जगह मिल जाए यहाँ पर, वरना मेरे पीछे यहाँ पर टी और एस कुछ भी नहीं दिखेगा. चलो लेट्स सी. So eight people were in a bank seated around a circular table for a conference. Each of them was facing towards the center. तो सबके सब आपके center की तरफ देख रहे हैं. Now they are posted at different designations. Designations आपके दे रखे हैं. Director is of the highest designation and clerk is of the lowest designation here. ठीक है. Only one person is seated between W and DGM. Who is seated opposite to V? राइट सो यहाँ पर देखो क्या दे रखा है, ओनली वन पर्सन इज सीटेड बिटवीन डब्ल्यू एंड द डीजीएम, डीजीएम हु इज ऑपोजिट टू वी. राइट सो लेट्स ट्राई इट आउट, लेट्स सी व्हाट शुड बी द अरेंजमेंट हियर. सो लेट्स से दिस इज योर डब्ल्यू. ठीक है मान लो कि हमने डब्ल्यू को यहां प्लेस किया, सो यू कैन हैव योर डीजीएम हियर एंड डीजीएम इज ऑपोजिट टू वी, सो वी कैन बी हियर. सिमिलरली लेट्स से डब्ल्यू इज हियर, सो योर डीजीएम कैन बी दिस पर्सन एंड डीजीएम इज ऑपोजिट टू वी, कैन बी लाइक दिस एज वेल. ठीक है एस इज सीनियर ऑफिसर ओनली. ठीक है डोंट वरी डोंट वरी, चलो हम इसको चेक करेंगे. ठीक है विल सी दैट व्हाट शुड बी द आंसर हियर, एस या टी या दोनों है. ऐसा तो नहीं है कि दो दो ऑप्शंस मिल रहे हैं. ठीक है वी विल चेक इट आउट, टी इज कन्फर्म. ओके ठीक है तो देखो वी आर गेटिंग दीज टू केसेस हियर. नाउ व्हाट इज गिवन अबाउट डब्ल्यू, डू वी हैव एनी अदर इन्फॉर्मेशन दैट इज गिवन अबाउट डब्ल्यू? यू कैन सी दिस लाइन इज ऑल्सो टॉकिंग अबाउट डब्ल्यू, दैट इज आर इज सीटेड एडजेसेंट टू द सीनियर ऑफिसर and opposite to W, who is ranked the highest. So we know W is ranked the highest, that means W is the director here. ठीक है तो W कौन है, director होगा. I hope you did not place W as the CEO guys. ठीक है because he has to be the highest person. ठीक है T होगा, हाँ T होगा बिल्कुल श्रुतांशु, T will be the right answer. So you can see W has to be the director. I hope you have not placed W as the CEO, क्योंकि CEO से पहले एक और higher post है. ओके सो डब्ल्यू डायरेक्टर हो गया. अब आर को ऑपोजिट प्लेस करना है डब्ल्यू के, तो इन द फर्स्ट केस आर विल बी हियर. ओके नो प्रॉब्लम एट ऑल. सेकेंड केस में आर कहां पर होगा, आर आपका यहां पर होगा जहां पर ये डब्ल्यू दिख रहा है ना. ठीक है तो यू कैन सी दैट आर हैज टू बी दिस पर्सन. ओके वी इज द सीईओ. ठीक है चेक करेंगे. सेम मिस्टेक किया है हम दोनों ने स्नेहा, एब्सोल्युटली श्रुतांशु, इट्स ओके विल विल चेक इट आउट. नाउ ओनली वन पर्सन इज देयर बिटवीन डब्ल्यू एंड डीजीएम, हु इज सेकंड ऑपोजिट टू द वी. हो गया ठीक है आगे चेक करते हैं और क्या क्या दे रखा है. नाउ व्हाट इज गिवन हियर, टी इज सीटेड इमीडिएट राइट ऑफ जीएम, तो टी को इमीडिएट राइट ऑफ जीएम प्लेस करना है. एस एंड टी आर नॉट द डीजीएम, तो एस एंड टी कैन नॉट बी द डीजीएम एंड ऑल्सो वी इज नॉट द जीएम. राइट तो इनको हम प्लेस करने की कोशिश करते राइट, लेट्स ट्राई टू प्लेस. हाँ मैंने सीईओ कर दिया था, वही वही जिनका भी आंसर एस आया है उन्होंने बिल्कुल सीईओ ले लिया होगा. ठीक है तो लेट्स चेक इट आउट, टी हैज टू बी इमीडिएट राइट ऑफ जीएम. अब कहां कर सकते हैं, लेट्स चेक इट आउट, क्या हम टी को यहां प्लेस कर सकते हैं? नो. व्हाई? बिकॉज टी हैज टू बी इमीडिएट राइट ऑफ जीएम बट वी कैन नॉट बी जीएम.
इमीडिएट राइट ऑफ जीएम ये हो सकता है क्या? हाँ हो सकता है, आर कैन बी द जीएम, दैट इज अ पॉसिबिलिटी. नाउ टी इज नॉट द डीजीएम, मतलब टी को यहां नहीं कर सकते एंड टी को यहां भी नहीं कर सकते बिकॉज ही हैज टू बी इमीडिएट राइट ऑफ दिस पर्सन जीएम, राइट? तो एक ही पॉसिबिलिटी है, दैट इज टी इज टू द इमीडिएट राइट ऑफ जीएम. सो जीएम कौन होगा? आर आ जाएगा. ठीक है, सेकेंड वाले केस में लेट्स चेक इट आउट व्हाट हैपेंड हियर. लेट्स सी वेयर कैन वी प्लेस योर टी. टी यहां पर नहीं. टी कैन बी द डीजीएम? नो, दैट इज नॉट अ पॉसिबिलिटी. टी यहां नहीं, आर इज ऑलरेडी हियर. टी इज इमीडिएट राइट ऑफ जीएम. सो अगेन यू कैन सी दैट द ओनली पॉसिबिलिटी विल बी टी इज इमीडिएट राइट ऑफ जीएम विल बी लाइक दिस. ठीक है, तो ये आपका एक और केस बन रहा है. ओके, सो वी आर गेटिंग दीज टू केसेस हियर. आफ्टर दैट लेट्स चेक वट एवर इज रिमेनिंग. लेट्स सी. So, PO is second to the left of clerk. A lot of possibilities are there. We will check that out later. P, who is the AGM, was immediate right of CEO. तो P AGM को immediate right of CEO करना है. कहाँ पर place कर सकते हैं? What is the only possibility in the first case? You can see the only possibility will be here. P, who is the AGM, is immediate right of CEO will be like this. Second case में कहाँ पर आएगा? You can see this will be there. That is P, who is the AGM, is immediate right of CEO. ठीक है, तो ये दोनों केसेस फिलहाल हमें मिल रहे हैं. Now, let's see उसके आगे क्या दे रखा है. S is seated immediate right of Q, but not adjacent to U. So, S has to be immediate right of Q. यहां पर कहां पर आएगा? S is immediate right of Q. This will be there. अब इस केस में यू हैव टू प्लेस एस इमीडिएट राइट ऑफ क्यू बट नॉट एडजेसेंट टू यू. दैट मींस यू विल हैव टू प्लेस योर एस एंड क्यू हियर एंड यू हियर, राइट? और इस वाले केस में, फर्स्ट वाले केस में यू विल सी दैट यू विल बी हियर. ठीक है, ये यू आ जाएगा. ओके, इवन दो द पीडीएफ गेट्स ऑटोमेटिकली अपडेटेड, कैन यू प्लीज शेयर ऑन टेलीग्राम ग्रुप विदाउट एनोटेशंस? एब्सोल्युटली अभिषेक, आई विल डू दैट, डोंट वरी. ओके, सो यू कैन सी दीज आर द टू केसेस दैट वी आर गेटिंग हियर. ठीक है, ये आपके दो केसेस आ रहे हैं. आफ्टर दैट व्हाट इज गिवन, लेट्स क्विकली चेक इट आउट. पीओ हैज टू बी सेकेंड टू द लेफ्ट ऑफ क्लर्क. अभी वो हम नहीं कर सकते, वी विल चेक दैट आउट लेटर. नाउ एस इज सीटेड इमीडिएट राइट ऑफ क्यू, दैट इज डन. द पर्सन हु इज रैंक्ड इमीडिएटली लोअर देन पी. अब पी क्या आ रहा है? एजीएम आ रहा है. सो दैट मीन्स एजीएम से जस्ट लोअर कौन है? सीनियर ऑफिसर. सो यू कैन सी सीनियर ऑफिसर was neither seated opposite or adjacent to P or the CEO. So, यहाँ पर देखो क्या दे रखा है. The person who is ranked immediately lower than P was neither seated opposite nor adjacent to P or the CEO. अब यहाँ पर first वाले केस में देखो, senior officer को हमें R के बगल में बैठाना था, that was understood, right? So, senior officer is here. So, senior officer is neither adjacent to this person P, क्योंकि senior officer और P के बीच में gap है. Neither he is neighboring your CEO, neither he is opposite or adjacent, right? तो first वाले case में कोई problem नहीं है. Second वाले case में you can see that R is this person here, right? ये R है. इसके पास आपको senior officer को बैठाना था. So either senior officer will be here or senior officer will be here, either of the two situations. But it is given that senior officer should not be opposite or adjacent to P. मतलब यहाँ पर तो नहीं हो सकता, because he cannot be opposite to P. और यहाँ पर वो CEO के adjacent आ जाएगा. That means the second case is invalid. So first is the right case that you will be getting. So this is the final arrangement that you should be having. And finally you have been given that PO is second to the left of clerk. So PO will be this person and clerk will be this person. आर वी क्लियर अबाउट दिस गाइज? सो आपका आंसर क्या आएगा? टी विल बी द सीनियर ऑफिसर. ओके, तो जिसका भी आंसर एस आया था उसने ये गलती करी थी, दैट द हाइएस्ट डेजिग्नेशन दैट यू टुक फॉर डब्लू वॉज द सीईओ. तो यहां पर नहीं होगा. ठीक है, इन सेकेंड केस एस इज डीजीएम. हाँ, सो दैट इज नॉट अ पॉसिबिलिटी, राइट? एस और टी कैन नॉट बी द डीजीएम. आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीबडी. प्लीज लेट मी नो इफ वी हैव एनी डाउट्स इन हियर. एवरीवन क्लियर? S and U cannot be neighbor. That is also applicable, right? So you can see the second case is absolutely invalid. Okay? Everyone, please let me know. तो देखो, छोटी छोटी गलतियां होती हैं पढ़ने में, उससे पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है, राइट? वी वर सो कॉन्फिडेंट दैट S शुड बी द सीनियर ऑफिसर. वाई? क्योंकि हमने ध्यान से नहीं देखा दैट द हाइएस्ट डेजिग्नेशन इज डायरेक्टर. ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन. लेट्स हैव अ लुक एट दिस वन.
अच्छा, मैंने W डायरेक्टर ही लिया था, बस V का गलत लिया था, सो गलत हुआ. चलो कोई बात नहीं श्रुतांशु, इट्स ओके, राइट, डोंट वरी, लेट्स चेक दिस आउट. कोई बात नहीं स्नेहा, इट हैपेंस, राइट. यहां गलती करेंगे तो एग्जाम में नहीं करेंगे. टी और यू एक्सचेंज होगा, नहीं रोमा, टी एंड यू विल बी एट द सेम प्लेस, टी विल बी द सीनियर ऑफिसर देयर. शुभम वेरी गुड इवनिंग. चलो ये वाला इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है इसमें, चेक करिए. The only thing that you have to be careful about is the names. That is, same type of variable को same side रखना. ये गड़बड़ मत करना कि अमूल और चॉकलेट एक साथ रख दिया. Okay? तो जहां पर आपका flavor है, flavor रखना है, जहां पर brand है, that has to be taken as brand. Okay? ओके, शायरीन सेज डन. सो व्हाट इज द फ्लेवर फॉर द अमूल चॉकलेट? अमूल चॉकलेट का फ्लेवर क्या है? ऑल दोज हु हैव कंप्लीटेड प्लीज लेट मी नो व्हाट इज द फ्लेवर फॉर अमूल चॉकलेट. हंड्रेड पीपल वॉचिंग एंड स्टिल 61 लाइक्स, नॉट अ गुड नंबर हियर. पसंद नहीं आ रहे क्वेश्चन. हाँ, सो ऑल दोज हु हैव कंप्लीटेड यू नीड टू टेल मी दैट विच इज द फ्लेवर फॉर द अमूल चॉकलेट. अमूल चॉकलेट का फ्लेवर क्या होगा, दैट यू हैव टू लेट मी नो. इस क्वेश्चन में अगर कनेक्टिविटी अच्छे से किया, बहुत इजिली सॉल्व हो जाएगा, राइट. दिस इज जस्ट अबाउट द कनेक्टिविटी, दैट इज कनेक्टिंग द कॉमन पॉइंटर्स टूगेदर. मैंगो, कॉफी, अलग आंसर्स क्यों आ रहे हैं? मैम नहीं बन रहा है, कोई बात नहीं अर्पित, वी विल ट्राई, राइट, ट्राई करेंगे किस तरह से करना है. रोजी इज गेटिंग कॉफी, शेरीन इज गेटिंग मैंगो, गायत्री कॉफी. ओके, अपूर्व ऑल्सो इज गेटिंग कॉफी. डन, मैंगो, शशिधर मैंगो आ रहा है. क्वेश्चन वॉज वॉट इज द फ्लेवर ऑफ द अमूल चॉकलेट. अमूल चॉकलेट का फ्लेवर क्या है, दैट इज द क्वेश्चन हियर.
मैंगो, मैंगो और कॉफी एक ही होगा ना, या तो मैंगो होगा या कॉफी होगा। तीन लोग मैंगो, तीन लोग कॉफी, कॉफी कॉफी कॉफी। अच्छा चलो, अमूल कॉफी। यार इतना कॉफी बोल रहे हो, अब मुझे ठंड में यहाँ पर कॉफी की जरूरत महसूस होने लगेगी। ओके कॉफी। एवरीबडी कॉफी। ओके चलो, लेट्स लेट्स चेक इट आउट। कॉफी वुड बी द राइट आंसर गाइस, बिल्कुल सही है। सो कॉफी, अमूल कॉफी चॉकलेट। ओके सो लेट्स लेट्स चेक इट आउट, लेट्स सी दैट हाउ दिस हैज टू बी डन। राइट, बी केयरफुल। इस क्वेश्चन में देखो गलती क्या हो सकती है, दैट वी मे जम्बल अप, दैट इज फ्लेवर एंड ब्रांड बहुत ज्यादा कॉमन कॉमन लग रहे, कि स्ट्रॉबेरी और कैम्पको को हमने एक साइड रख दिया। राइट, बी केयरफुल विद दैट। हाँ इतनी ठंड है यहाँ की, मन कर रहा है कॉफी पीने का। बिल्कुल अभिषेक, यहाँ भी बैंगलोर में भी वी हैव रेन्स हियर, सो इट्स इट्स अ कोल्ड वेदर। ओके रोमा इज गेटिंग मैंगो। ओके विल चेक इट आउट, डोंट वरी। राइट चलिए ठीक है, लेट्स लेट्स सी। सो सेवन कैंडी बॉक्सेस आर केप्ट, दे हैव सेवन डिफरेंट फ्लेवर्स एंड दे आर ऑफ सेवन डिफरेंट ब्रांड्स। लेट्स चेक फर्दर, इट इज नोन दैट द चॉकलेट फ्लेवर कैंडी वॉज केप्ट एट द फिफ्थ पोजिशन। सो चॉकलेट फ्लेवर कैंडी, लेट मी यूज अ डिफरेंट कलर हियर। ठीक है, सो चॉकलेट फ्लेवर कैंडी हैज टू बी एट द फिफ्थ पोजिशन। सो दिस इज योर चॉकलेट, ठीक है, ये आपका चॉकलेट हो गया। नाउ द पार्ले बॉक्स वॉज नॉट केप्ट एट एन इवन पोजिशन और बॉटम मोस्ट पोजिशन, दैट मीन्स पार्ले बॉक्स हैज टू बी एट एन ऑड पोजिशन। सो वी कैन बी श्योर दैट पार्ले हैज टू बी आइदर एट द सेवेंथ पोजिशन, फिफ्थ पोजिशन और एट द थर्ड पोजिशन। सेवन, फाइव या थ्री में हो सकता है। मैम आप बेंगलुरु में हो क्या? बिल्कुल शुभम, मैं बेंगलुरु में ही हूँ। चलो एक काम करते हैं, राइट लेट मी चेंज दिस। ओके लेट्स सी, तो देखते हैं, ठीक है, देखते हैं क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। राइट लेट्स ट्राई इट आउट। सो वी हैड चॉकलेट एट द फिफ्थ पोजिशन, दिस वॉज चॉकलेट। ओके नाउ यू कैन सी दैट पार्ले कैन बी एट द सेवेंथ पोजिशन, कैन बी एट द फिफ्थ पोजिशन, कैन बी एट द थर्ड पोजिशन, बिकॉज इट कैन नॉट बी एट एन इवन पोजिशन एंड इट कैन नॉट बी एट द बॉटम मोस्ट पोजिशन। ओके सो यू कैन सी, यस 7-1 वी हैव टू अरेंज। ओके लखनऊ में बहुत गर्मी है मैम, हाँ वहाँ गर्मी तो है। बंगाल में 41 डिग्री, अरे बाप रे यहाँ 18 डिग्री चल रहा है। ओके सो कम टू बैंगलोर गाइज, ऑल दोज हु वॉन्ट टू विजिट, दिस इज अ वेरी वेरी नाइस वेदर राइट नाउ। सो यू कैन सी दैट पार्ले कैन बी 7, 5 और 3। नाउ वॉट इज गिवन, इट इज गिवन दैट द अमूल कैंडी बॉक्स वॉज केप्ट एट द सेकेंड पोजिशन। सो वी नो दैट अमूल हैज टू बी एट द सेकेंड पोजिशन, लेट से दिस इज योर अमूल। ओके सो अमूल जो है वो सेकेंड पोजिशन पे है। नाउ इट इज गिवन दैट पार्ले इज नॉट एडजेसेंट टू अमूल और नेस्ले। सो यू कैन सी दैट पार्ले कैन नॉट बी एडजेसेंट टू अमूल, दैट मीन्स 3 या 1 तो पॉसिबल है नहीं। सो यू कैन सी दैट इट हैज टू बी आइदर 7 और 5। ठीक है, सो या तो पार्ले 7 पे होगा, ओके, और पार्ले कैन बी दिस वन दैट इज योर चॉकलेट। राइट, आइदर ऑफ द टू सिचुएशंस कैन बी देयर। ओके आफ्टर दैट लेट्स सी व्हाट इज गिवन, द लॉटो कैंडी वॉज ऑफ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर एंड वॉज केप्ट एट एन इवन पोजिशन जस्ट बिलो द कैम्पको चॉकलेट। ओके सो वी नो वॉट इज गिवन हियर, लेट मी रिमूव दिस पार्ले, ये पार्ले का काम हो गया, इसको हटा देते हैं। ठीक है, लेट्स सी नाउ वॉट इज गिवन, द लॉटो कैंडी इज ऑफ स्ट्रॉबेरी। ओके लॉटो जो है ही इट दिस इज ऑफ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर। ओके एंड इट इज एट अ वॉज केप्ट एट एन इवन पोजिशन, दैट मीन्स दिस हैज टू बी इवन पोजिशन एंड इज जस्ट बिलो कैम्पको। सो यू कैन सी कैम्पको एंड लॉटो बोथ आर ब्रांड, सो दिस हैज टू बी द स्ट्रक्चर हियर। ओके नाउ लेट्स सी कहां पर प्लेस कर सकते इन द फर्स्ट केस। राइट लेट्स चेक इट आउट, यू कैन सी कैम्पको हियर, स्ट्रॉबेरी नॉट अ पॉसिबिलिटी इवन, एंड इवन यू हैव टू प्लेस योर स्ट्रॉबेरी एट एन इवन पोजिशन। ठीक है, तो यहां पर मान लो स्ट्रॉबेरी को फोर्थ पे रखा, सो यू कैन हैव योर दिस वन दैट इज स्ट्रॉबेरी लॉटो हियर एंड कैम्पको एट द फिफ्थ पोजिशन, दैट इज एब्सोल्युटली ओके। सेकेंड कैन नॉट बी लॉटो, दैट इज ऑलरेडी टेकन, सो ओनली पॉसिबिलिटी विल बी हियर, दैट इज स्ट्रॉबेरी। यू आर मोस्ट वेलकम गाइज, मोस्ट वेलकम स्नेहा हियर टू बैंगलोर। सो यू कैन सी स्ट्रॉबेरी लॉटो विल बी लाइक दिस एंड लॉटो इज जस्ट बिलो कैम्पको विल बी समथिंग लाइक दिस। सेकेंड वाले केस में कहां पर आएगा, स्ट्रॉबेरी लॉटो ऑन 6th पोजिशन, कैम्पको ऑन द 7th पोजिशन, दैट्स एब्सोल्युटली पॉसिबल। फिफ्थ पोजिशन पे पार्ले ऑलरेडी है, दैट मीन्स कैम्पको कैन नॉट बी देयर एंड सेकेंड इज ऑलरेडी टेकन बाय अमूल। सो इन द सेकेंड केस यू विल हैव योर स्ट्रॉबेरी हियर, लॉटो हियर एंड कैम्पको हियर। राइट, नॉट अ इशू। तो दो दो केसेस आ रहे हैं। ठीक है,
अब उसके बाद देखते हैं व्हाट इज गिवन हियर आफ्टर दैट. यहाँ तक हो गया. टू कैंडी बॉक्सेस वर केप्ट बिटवीन मिंट फ्लेवर एंड नेस्ले कैंडी वेयर द फॉर्मर, फॉर्मर मतलब फर्स्ट, ठीक है, और लैटर मतलब लास्ट. तो फर्स्ट कौन मेंशनड है इस लाइन में? यू कैन सी वी आर टॉकिंग अबाउट टू कैंडीज आर बिटवीन मिंट. मिंट वाला आपका फॉर्मर होगा बिकॉज दैट इज मेंशन फर्स्ट हियर. सो देयर आर टू बॉक्सेस बिटवीन मिंट एंड नेस्ले वेयर फॉर्मर इज केप्ट अबव द लैटर. मतलब मिंट ऊपर होगा. ओके, वी विल हैव मिंट एंड देन वी विल हैव योर दिस वन दैट इज नेस्ले. ओके, दिस हैज टू बी द अरेंजमेंट. अब फर्स्ट वाले केस में देखो कहाँ के कहाँ प्लेस कर सकते हैं. मिंट इज अ फ्लेवर, सो मिंट हियर नो नॉट अ पॉसिबिलिटी. सो यू विल हैव टू प्लेस योर मिंट हियर, राइट. दिस इज योर मिंट एंड वन टू दिस इज योर नेस्ले, नॉट अ प्रॉब्लम. ओके, सेकेंड वाले केस में कहाँ करेंगे? मिंट हियर नेस्ले हियर, दैट्स अ पॉसिबिलिटी. मिंट हियर नेस्ले हियर, दैट्स अगेन अ पॉसिबिलिटी. बट इट इज गिवन पार्ले इज नॉट अ नेबर ऑफ नेस्ले, राइट. पार्ले शुड नॉट बी अ नेबर ऑफ नेस्ले. सो यू विल सी दैट वी विल हैव टू प्लेस योर मिंट हियर एंड योर दिस वन दैट इज नेस्ले हियर. ठीक है, अगेन नॉट अ पॉसिबल, नॉट अ प्रॉब्लम. सो वी कैन हैव दिस वन. ठीक है, सो यू कैन सी दीज आर द टू केसेस दैट वी आर गेटिंग. आफ्टर दैट व्हाट इज गिवन? द मार्स चॉकलेट वॉज ऑफ हनी फ्लेवर बट वॉज नॉट केप्ट एट द थर्ड पोजिशन. सो मार्स एंड हनी, यू कैन सी द ओनली पॉसिबिलिटी इन द फर्स्ट केस विल बी द फर्स्ट वन. ठीक है, यहाँ पर कहाँ प्लेस करोगे? दिस इज योर मार्स हनी. ओके, बट इन द सेकेंड केस वेयर विल यू प्लेस? यू कैन नॉट प्लेस ऑन द थर्ड पोजिशन विच इज कम्प्लीटली वेकेंट. और बाकी तो वेकेंट है नहीं, दैट मीन्स दिस केस बिकम्स इनवैलिड हियर. सो दिस इज द राइट केस दैट यू शुड बी गेटिंग हियर. Now, whatever is remaining, just place it. It is given. Mango is just above coffee. So, you can see mango is immediately above coffee. So, this will be here. Right? And whatever is remaining at the seventh position, jo bhi flavor bacha hai, usko yahan par place kar do. Kaun sa flavor bacha hai? Chocolate is done. Honey is done. Mango is done. Strawberry, coffee and mint. Lime bacha hai. Lime chocolate. Arre baap re. Lime chocolate will be here and mint ke liye yahan par kaun sa bachega, which is the one? Cadbury, right? So we will have Cadbury for mint. Okay, I hope this is clear to everyone. Please let me know if we have any doubts in this particular question. Yes, absolutely. Bangalore ka weather bahut acha hai Shutanshu. Okay, everybody clear? Please let me know if we have any doubts in here. Anyone, any doubts? Anybody? सबको समझ में आ गया. इज दिस पजल फॉर प्री? अपूर्वा, टूडेज क्वेश्चन, राइट, दे आर फॉर प्रिलिम्स एज वेल एज मीन्स, बट दिस कैन बी देयर इन योर पीओ प्रिलिम्स, राइट. दिस इज एब्सोल्यूटली अ लेवल ऑफ पीओ प्रिलिम्स यू कैन हैव, राइट. यस, एब्सोल्यूटली अभिषेक, गलती करेंगे तो लाइम चॉकलेट खाना पड़ेगा. प्री और मेन्स, दीज आर योर प्रिलिम्स क्वेश्चन, बट सम ऑफ द क्वेश्चन दैट आई हैव टेकन विल बी फॉर मेन्स, राइट. लाइक द लास्ट वन दैट वी डिड वेयर वी हैड डेजिग्नेशन, दैट वॉज अ मेन्स लेवल क्वेश्चन. द लास्ट क्वेश्चन दैट वी विल बी डूइंग, दैट विल बी फॉर मेन्स लेवल क्वेश्चन. मैम आपकी तरह नहीं सोच पाते. अर्पित, ऐसा नहीं है, आप मुझसे बहुत अच्छे से सोच सकते हैं, बस प्रैक्टिस की जरूरत है. द मोर यू प्रैक्टिस द बेटर यू गेट, राइट. सो जस्ट प्रैक्टिस ऑन अ डेली बेसिस एंड सी दैट हाउ डू वी कनेक्ट द पॉइंट्स. कनेक्टिविटी इंपॉर्टेंट होती है पजल से, कि पार्ले आपका नेस्ले से कनेक्टेड है, नेस्ले आपका मिंट से कनेक्टेड है, मिंट आपका कुछ मार्स से कनेक्टेड है, राइट. सो दैट इज वॉट यू हैव टू डू. सो यू हैव टू फाइंड द कनेक्टिविटी, कि कौन से पजल को, कौन से हिंट को किस किस सीक्वेंस में लेना चाहिए. मैम मैंने मेन्स लेवल पजल एक डेली, प्लीज. एब्सोल्यूटली शेरिन, वी विल बी डूइंग दैट, डोंट वरी, राइट. वी विल बी डूइंग दैट. ओके ओके, सो सॉरी ज्योतिष, मैं आई विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट दैट. चलो एवरीबडी क्लियर? मैम बहुत टाइम लग रहा है, प्रैक्टिस करते हैं फिर भी. अर्पित, अगर टाइम कम करना है ना, तो ट्राई टू कंप्लीट द पजल विद अ टाइमर ऑन. एक काम करो, अपनी हैबिट बनाओ कि टाइमर के साथ ही क्वेश्चन को सॉल्व करें, ठीक है. तो देखोगे अब जब टाइमर के अंदर करने की हैबिट बनाओगे तो यू विल सी ऑटोमेटिकली योर टाइमिंग विल रिड्यूस. आज 10 मिनट का टाइमर लगाया, अगले दिन 8 मिनट का लगाओ, फिर एक हफ्ते बाद उसको 6 मिनट कर दो, फिर कुछ दिन बाद उसको 4 मिनट कर दो. यू विल सी दैट योर टाइमिंग विल ऑटोमेटिकली डिक्रीज. क्योंकि अगर हम टाइमर नहीं लगाते ना, तो हमारी हैबिट ही हो जाती है कि भाई पजल बस सॉल्व करना है. बट वी डोंट हैव टू जस्ट सॉल्व इट, वी हैव टू सॉल्व इट इन द राइट टाइम. ओके, चलो पीओ पजल्स टाइमर यू कैन टेक अराउंड लेट्स से 2-3 मिनट्स, राइट. पीओ पजल, अगर पीओ आरआरबी पीओ की बात कर रहे हो, सम क्वेश्चंस कैन बी डन विद इन 2 मिनट्स, सम क्वेश्चंस विल टेक अराउंड 4 मिनट्स आल्सो. डिपेंड्स ऑन द लेवल ऑफ क्वेश्चन. देयर विल बी सम इजी क्वेश्चंस, देयर विल बी सम मॉडरेट क्वेश्चन. लाइक दिस वन, दिस इज अ इजी क्वेश्चन.
So quickly try this out and let me know how many persons are seated in this particular arrangement. ठीक है? मेरा 6 मिनट्स लग जाता है, कोई बात नहीं अर्पित, टाइमर लगाना शुरू कर दो। आज 6 मिनट्स लग रहा है ना, तो 4-5 दिन बाद उसको खुद 5 मिनट्स पे सेट करना। 5 मिनट्स जब आपकी आदत बन जाएगी कि 5 मिनट्स में हो रहा है, तो फिर उसको 4-5 दिन बाद 4 मिनट कर देना, फिर 3 मिनट करना। यू विल सी दैट योर स्पीड विल ऑटोमेटिकली इंक्रीज। मॉक टेस्ट में एक क्वेश्चन को 12 से 15 मिनट जा रहे हैं मैम। शुभम, दैट मस्ट बी ऑफ अ डिफिकल्ट लेवल, राइट? मेंस लेवल का क्वेश्चन है, सो यू विल टेक अराउंड 8 to 10 मिनट्स, उतने तो लगेंगे ही अगर मेंस लेवल का है। प्रीलिम्स में इतना लग रहा है तो दैट्स अ प्रॉब्लम। Okay, Apurva has found the answer 24. What about the rest of you? Good evening, Darshini. 24. Duke also 24. Abhishek 24. Shashidhar 21. Rosie 24. 24 people, Ayush. Okay, everybody is getting 24. Shutanshu 24. Hema 24. Per question nahi, ma'am. Shubham, the question is how many persons are here? 24, 24, 24. Everybody is getting 24? चलो ठीक है, इसको शुरू करते हैं, राइट? लेट्स चेक इट आउट वेदर 24 इज द राइट आंसर और नॉट। ठीक है, लेट्स सी। सो लेट्स चेक, ठीक है, देखते हैं किस तरह से करना है इसको। ओके, सो नंबर ऑफ पीपल सीटेड, यू कैन सी अ सर्टन नंबर ऑफ पीपल आर सीटेड इन अ सर्कल फेसिंग द सेंटर, दे आर फेसिंग द सेंटर हियर। अमंग देम ओनली फ्यू ऑफ देम आर नोन टू अस। नाउ नंबर ऑफ पीपल सीटेड बिटवीन ए एंड बी हैज टू बी अ मल्टीपल ऑफ टू व्हेन काउंटेड फ्रॉम द राइट ऑफ ए। मतलब ए और बी के बीच में जो नंबर ऑफ पीपल है दैट हैज टू बी अ मल्टीपल ऑफ टू, कैन बी 2, 4, 6, 8, 10, और हमें ए के राइट हैंड साइड से कैलकुलेट करना है। मतलब ए के राइट हैंड साइड में कहीं तो बी होगा, ठीक है, उसको चेक करेंगे। नाउ थ्री पीपल आर सीटेड बिटवीन ई एंड डी, लॉट ऑफ पॉसिबिलिटीज। बी सिट्स 4th टू द लेफ्ट ऑफ सी। टोटल नंबर ऑफ पीपल अराउंड द टेबल इज अ डिविजिबल बाय 3, मोर देन 20 बट लेस देन 30। दैट मीन्स 21, 24, 27 ये पॉसिबल वैल्यूज हैं, ठीक है, इन तीनों में से कोई एक पॉसिबल वैल्यू होगा। After this, it is given A sits 5th to the right of F. Let's say this is your A. He has to be 5th to the right. 1, 2, 3, 4, 5. He is 5th to the right of F. F sits 4th to the right of E. So 1, 2, 3. This is your E here. अब E के लिए क्या है? We know that 3 people are seated between E and D, right? So 4th to the right. मैंने 3rd पढ़ लिया था. So sorry. So E is 4th to the right. तो ये आपका ई हो जाएगा, ओके, दिस इज योर ई। सो नाउ यू हैव प्लेस्ड योर ई, इट इज गिवन 3 पर्संस आर सीटेड बिटवीन ई एंड डी। तो ई के इस साइड तो एफ ऑलरेडी है, दैट मींस यू विल हैव टू प्लेस योर डी टुवर्ड्स द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ ई। 1, 2, 3, दिस विल बी योर डी। तो डी आ गया, ठीक है। नाउ वॉट इज गिवन अबाउट डी, डी से क्या कनेक्टेड है? डी सिट्स 2nd टू द राइट ऑफ सी। सो डी हैज टू बी 2nd टू द राइट ऑफ सी, सो सी विल बी हियर। अब सी से क्या कनेक्टेड है? B sits 4th to the left of C. So 1, 2, 3 and 4. This has to be your B. ठीक है, यहां तक तो बन गया। अब कितने लोग ऑलरेडी बैठे हैं यहां पर? देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ऑलरेडी 20 पीपल हैं।
वी हैव टू मेक बिटवीन ए एंड बी, राइट? ए एंड बी के बीच में कितने पर्सन हो सकते हैं? वी शुड हैव इवन नंबर ऑफ पर्सन, राइट? सो दैट मीन्स आइदर वी कैन हैव टू पर्सन, फोर पर्सन, सिक्स पर्सन, एट पर्सन, लेकिन टोटल नंबर में भी हमें पता है कि 21, 24 या 27 इज ओनली द पॉसिबल वैल्यूज. नाउ टू हैव 21 पीपल और 27 पीपल, वी विल हैव टू एड वन पर्सन और सेवन पर्सन बिटवीन ए एंड बी, विच इज नॉट अ पॉसिबिलिटी बिकॉज वी शुड हैव even number of persons between A and B. That means this is not a valid value, this is not a valid value. So we will have four persons, 1, 2, 3, and 4, four persons between A and B, and the final answer will be your 24, right? So kya aayega answer? 24. Theek hai? Everybody clear with this particular question? Please let me know if we have any doubts in here. Everyone clear? Samajh mein aaya sabko? Theek hai? Chalo, we'll quickly go to the next question now. Next question on your screen. Let's check it out. It was a bit easy. Absolutely. Chalo. Next question on flats and floors. Let's check. Again, an easy question. Not a very difficult one. Chalo, jaldi se isko solve karo. मैम 2 hours का मैराथन है. यस शुभम, टुडे वी हैव अ 2 hours मैराथन, दैट इज 3 to 5, बट वी आर ऑलमोस्ट ऑन द वर्ज ऑफ कंप्लीटिंग द क्वेश्चन. अब मुझे ये नहीं समझ में आता टीचर्स कैसे यहाँ पर 1 घंटे में 2 या 3 क्वेश्चन कराते हैं. मेरे तो 6-7 क्वेश्चन हो चुके हैं ऑलरेडी, आई गेस. हाउ इज दैट पॉसिबल? कैसे होता है यहाँ पर कि सिर्फ 2 या 3 क्वेश्चन हुए और बाकी पता नहीं. We have already discussed so many questions. You guys are so good with the questions. शायद इतना स्पीड आप लोगों का ऑलरेडी बन चुका है कि आप लोग बहुत आराम से उसको कर लेते हो 2-2, 3-3 मिनट में. टाइम वेस्ट, हाँ थोड़ा बहुत बात करना फिर वो सब करना, पर आई डोंट फील दैट्स अ गुड हैबिट कि कुछ टीच. अच्छा चलो उस पर नहीं जाएंगे, ठीक है. मतलब हाँ अच्छा है यहाँ पर पढ़ाने आया तो लेट्स टॉक अबाउट दैट, राइट? वॉट इज द यूज ऑफ जस्ट टॉकिंग एंड ऑल. नहीं निकिता मैम पावर नहीं है रामकृष्णा, इट्स अबाउट यू गाइज, राइट? यू गाइज आर डूइंग गुड. आप लोग को समझने में टाइम ही नहीं लगता, एकदम आराम से समझ जाते हो. शिल्पा वेरी गुड इवनिंग. नहीं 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 अखिल, टाइमिंग चेंज नहीं हुई है. वी आर हैविंग द रेगुलर 4 PM सेशन, बट द थिंग इज दैट एवरी सैटरडे वी आर हैविंग अ मैराथन सेशन. प्लीज रिमेंबर, आई टोल्ड यू गाइज यस्टरडे ऑल्सो, एवरी सैटरडे नाउ वी विल बी हैविंग अ मैराथन सेशन 3 PM to 5 PM. ओके, 3 PM to 5 PM वी विल बी हैविंग दीज सेशंस. ओके चलो. हे एस्पिरेंट सिंह, डन डन डन. ओके पीपल आर गेटिंग द आंसर. चलो डन एवरीबडी, ईजी क्वेश्चन. मैम वी वेट फॉर योर क्लास एवरी डे. थैंक यू सो मच अपूर्वा, इवन आई वेट फॉर टॉकिंग टू यू गाइज. गाइज 100 लाइक्स तो बनते हैं. चलो एक लाइक तो मैं कर देती हूँ, ठीक है? लेट्स जस्ट मेक इट टू 99. लेट्स सी हु गिव्स द 100 लाइक हियर. चलो मेरा 99th हो गया. Five story means 5 floors. Yes, absolutely. And that must be mentioning that what should be the topmost floor and what should be the bottommost floor. ठीक है, तो चलो इसको चेक करते हैं. मैम शॉर्ट में कैसे करें पजल को? डोंट वरी, 100 लाइक यू आर. ओके चलो इसको चेक करते, ठीक है? 5-story building है, that means we have 5 floors here. Now there are only 2 flats on each floor, 1 BHK, 2 BHK, 1 BHK is to the west of 2 BHK flat, तो उससे फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर. You can see, you can number it as 1 on 2 also. 1 has to be towards the west of 2. Similarly, all 2 flats are 1 over another. Lower most floor is 1 and top most is flat numbered 5. So you can see that the value has to be 5, 4, 3, 2, 1. इस तरह का कुछ building है, right? This is the sort of building that you are getting here. Okay, तो इस तरह का कुछ building बनेगा and this has to be 1 BHK and this has to be 2 BHK. ठीक है चलो ठीक है. So let's try, let's see. We'll just make one more possible case. अगर चाहिए होगा तो हम बना लेंगे, else we'll see, right? So 1 and 2. Let's see what is given.
Flat S is on the odd numbered floor. So 5 can be there, 3 can be there, 1 can be there, anything is possible. Flat M is to the west of flat V. So M has to be towards the west of flat V. V is V which is on an even numbered floor. So you can see that M and V can be on this floor or M and V can be on this floor. Either of the two situations, right? Either on fourth floor or second floor. Now what is given? Note. Note bahut important hote hai. Note, if flat X is to the west of flat Y or vice versa, then X and Y are on the same floor. Chalo, ye to pata hai. There are two floors between flat V and flat P. Okay, so there have to be two floors, right? Floors bola hai. So they should not be having, it's not necessary that they should be having the same flat number. And there is no flat to the east of flat P. Ab yahan par dekho. Let's try. ठीक है, M और V को यहां पर रखा या M और V को यहां पर रखा. सो देयर हैज टू बी टू फ्लैट्स बिटवीन योर P एंड V सच दैट देयर इज नो फ्लैट टू द ईस्ट ऑफ P. मतलब P को ईस्ट साइड में रखना पड़ेगा. सो यू कैन सी इन दिस केस P विल बी हियर एंड इन दिस केस 1 2 P विल बी हियर. सो आइदर ऑफ द टू सिचुएशंस, ठीक है, आइदर ऑफ द टू सिचुएशंस इज देयर. Now there is no flat done. Flat O is on the floor immediately above flat M. So you can see that O has to be immediately above M. So O has to be immediately above M. O ke bare mein aur kya de rakha hai? Flat O is to the west of flat N. Okay, so O has to be towards the west of N. Either this is the situation or O N. Either this is the situation. So in tino mein, in dono mein se koi ek possibility hogi. We'll check it out, right? Now what is given? There are two floors between flat O and flat Q. So you can see first wale case mein Q will be here. But in the second case, O is on the third floor. Can we place your Q? No. We cannot place Q at a gap of two floors. That means this case becomes invalid. So the right case will be as per the first case here. Okay? So you can see this is the structure. Now Q is immediately above flat R but immediately below the flat U. Q, R, U all are either 1 BHK or 2 BHK. That means you will have to place them in the same column here. So you can see that Q is immediately above R but immediately below U will be like this. Okay, ye aapka arrangement ban gaya. Now what was given about S? S was there on an odd numbered floor. So odd numbered mein ek hi bacha hai, that is S will be here. And finally we have T is also in one of the flats, that means T will be here. So this will be the final answer that you guys should be getting. Everybody clear to this? Everyone clear with this particular question? Please let me know. Hussain Chaudhary, very good evening. Everyone clear? सबको समझ में आ गया. सो दिस विल बी द फाइनल आंसर दैट यू गाइस शुड बी गेटिंग हियर. ठीक है, तो ये आपका फाइनल आंसर बनेगा. ओके, राइट बनाए, बिल्कुल. चलो ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले. हाउ यू क्यू आर लक्ष्मी, बिकॉज इट वॉज गिवेन दैट यू क्यू आर शुड बी हैविंग द सेम फ्लैट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन, राइट? यू कैन सी इट इज गिवेन दैट क्यू आर यू ऑल आर आइदर इन 1 BHK और 2 BHK एंड क्यू हैज टू बी इमीजिएटली अबव आर एंड इमीजिएटली बिलो यू. सो यू क्यू आर विल बी ऑन कॉन्जिक्यूटिव फ्लोर्स एंड दे विल बी इन द सेम सीक्वेंस, राइट? चलो एवरीबडी क्लियर. मैम मेंस लेवल नहीं करने, प्लीज लेट मी नो. हाँ मैम, मेंस लेवल पजल नहीं करनी, प्लीज लेट मी नो. मतलब चलो ओके, आई थिंक यू एंड यूएस और क्यूटी में पॉसिबिलिटी होगा. नहीं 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 होगा. अभी 1 आवर क्लास और चलेगा, बिल्कुल. वी हैव वन मोर आवर, राइट? एवरीबडी क्लियर? चलो सब किसी को कोई डाउट है कि नहीं यहाँ पर बताइएगा. मैम दे कैन बी ईस्ट और वेस्ट बोथ साइड्स, विच वन लक्ष्मी? अच्छा चलो ओके, अंडरस्टूड. ठीक है, तो ये यू कैन सी दैट यू क्यू आर शुड बी इन द आइदर 1 BHK और 2 BHK. ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन, लेट्स हैव अ लुक एट दिस वन. चेक दिस आउट. क्लास गोइंग ऑन सो लॉन्ग, एब्सोल्युटली रवि. टुडे द क्लास स्टार्टेड एट 3 PM, राइट? वी हैड अ मैराथन सेशन टुडे. आई टोल्ड यू यस्टरडे ऑल्सो कि आज हमारा 3 to 5 PM मैराथन सेशन चलेगा. S is given odd. Absolutely, Ramesh. That is why S will be coming on the third floor. जी अर्पित, बताइए, what is the doubt?
Tricky Questions by Mayank Singh. Good evening. मैम इन्फॉर्मेशन को शॉर्ट में कैसे नोट करें? अर्पित, जैसे मान लो ए इज टू द लेफ्ट ऑफ बी है, तो ए और बी को इस तरह से लिख सकते हो. ए लिव्स इमीडिएटली अबव बी है, तो इस तरह से उसको नोट कर सकते हो, राइट? तो यू विल हैव टू टेक योर ओन एनोटेशंस, खुद के एनोटेशंस बनाने पड़ेंगे जो आपको याद रहे. जैसे ए एंड बी कैन नॉट बी सीटेड टुगेदर, तो यू कैन राइट इट लाइक दिस कि वो दोनों एक साथ नहीं बैठ सकते, या ए और बी के बीच में दो पर्सन है, सो यू कैन राइट इट लाइक दिस, राइट? दिस दीज हैव टू बी द एनोटेशंस विच यू नीड टू फॉलो. तो आपके खुद के एनोटेशंस हो सकते हैं, इट इज नॉट नेसेसरी दैट यू हैव टू फॉलो समबडी. आप खुद के एनोटेशंस बनाइए एंड मेक यूज ऑफ इट, राइट? एंड ऑल्सो प्लीज रिमेंबर दैट इन द प्रिलिम्स एग्जामिनेशन डू नॉट मेक यूज ऑफ हिंट्स, राइट? उसको लिखने की जरूरत नहीं है. आधा टाइम अगर लिखने में यूज कर लोगे तो क्वेश्चन सॉल्व करने में 6 मिनट तो लगेगा ही, है ना? तो प्रिलिम्स के क्वेश्चन में डू नॉट राइट डाउन द हिंट्स, इट्स बेटर टू सॉल्व डायरेक्टली, मेक द केसेस, सॉल्व इट डायरेक्टली, डोंट गो फॉर राइटिंग ऑल द केसेस देयर. हाँ मैम, टाइम लिखने में लग जाता है मुझे, वही मैं बोल रही थी. मैम प्लीज़ प्रोवाइड क्लास पीडीएफ विदाउट एनोटेशन. IBEX आई जनरली प्रोवाइड द क्लास विदाउट एनोटेशन इट्सेल्फ, राइट? सो डू डाउनलोड द क्वेश्चन फाइल फ्रॉम द दिस कमेंट सेक्शन, ओके? दैट डज नॉट जनरली, मे बी वन और टू क्लासेस में मैंने एनोटेशन के साथ प्रोवाइड किया था, बट जनरली आई गिव इट विदाउट एनोटेशन. गुड इवनिंग विजय. And I'll be posting it in the group also, right? Group में भी post कर दूंगी, so do not worry. चलो, पहली बार आज देख रही हूं that 130 watching and 130 likes. Can this increase कि watching कम हो और likes ज्यादा? अब इसका मतलब ये नहीं कि 130 से नीचे चले जाए. ऐसा देखो 128 watching हो गया. अरे likes बढ़ाते यार, watching क्यों कम कर दिया? Done? Okay, so who are the ones who are facing away from the center, purple? People who are facing away from the center. I like now, ma'am. Bridge apps, Bala, thank you so much. Ek kiya abhi maine. Okay, chalo. Ab theek hai, 130 phir se and 138. Okay, so let me know all those who have completed this question. Let me know who are the ones who are facing away from the center. Away kaun kaun dekh raha hai? Sharine also done. So away kaun kaun dekh raha hai, who are facing away from the center here? Done? Chalo, to jaldi se batao who are facing away from the center. E and I. So E and I are the ones who are facing away from the center. Okay, so E is there and I is there. Anyone else? E, I and H. Okay, E, I and H. Anyone else? E, I away. Only E. E, I, H. H, B. And H. Achha, E, I, H. Mostly E, I, H. People are getting E, I and H. Most of you. What about B? Somebody mentioned B also. B inside dekhega. Hema is also giving I, B, E. Achha, kuch toote answers mil rahe. I, B, E, I, E, E, I, H, E, I. E, I, H. Okay, most of you are getting E, I, H here. B, E, I. Okay. E, I, H. B का नॉट क्लियर, कैन बी बोथ. ओके ठीक है, क्यों कैन बी बोथ शेरिन? अगर G का आ गया तो B का क्यों नहीं आएगा? इट इज गिवन G एंड B फेस इन ऑपोजिट डायरेक्शन.
आर वी गेटिंग द अरेंजमेंट फॉर जी? अगर जी का आया है देन बी ऑल्सो कैन बी डिटरमाइंड. बी एच, ओके, वी आर गेटिंग डिफरेंट आंसर्स नाउ. चलो ठीक है, इसको चेक करते हैं. राइट, लेट्स सी व्हाट शुड बी द आंसर. या लेट्स ड्रॉ. राइट, लेट्स मेक द डायग्राम. ओके, सो अरेंजमेंट हियर, जी ए एच एफ आई बी सी ई डी. यस, ओके, ई आई बी एच. सो अपना दैट वुड बी द राइट आंसर. ई आई बी एच वुड बी द एब्सोल्यूट राइट आंसर. श्रुतांशु, बी भी होगा. ओके, skip the sentence, sorry, no issues, right? B will also be facing outside the center. So arrangement, Shutanshu is absolutely right, but B also will be facing away from the center because G is facing towards the center. Okay, so let's quickly check it out, what is given here. Okay, let's see. So 9 persons are seated around a circular arrangement. Let's say 9 persons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Let me make one more circle, agar zarurat padi to use karenge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. ठीक है, 9 persons are here. Okay, let's see what is given. So यहाँ पर यही दे रखा है कि persons facing opposite direction means if one person is facing inside, other person should be facing outside and vice versa. And same direction means that they should both be either facing towards the center or away from the center. ठीक है, is it raining? Sound is coming. Yes, Chandu, it's raining. चलो ठीक है, let's check. ठीक है, let's see. Yes, EBIH would be the right answer. G's immediate neighbors are facing the same direction. B, who does not sit immediate next to E, is third to the left of H, who is immediate right of A, who faces inside. अब इसको try करते हैं place करने की. Right, let's see. How do we place this information here? ठीक है, इसको place करते हैं. So let's say this is your A here. A faces towards the center, right? अब ये इसके third right में कौन है? B, who does not sit immediate next to E, is third to the left of H. So B has to be third to the left of H and H has to be immediate right of A. So you can see H has to be this person and हमें H का direction नहीं पता है. That means H can be facing away from the center. Either he can be facing away from the center or he can be facing towards the center. अब यहाँ पर E से कैसे connect करा है? B, who does not sit immediate next to E, is third to the left. That means B has to be third to the left of H. So in the first case, 1, 2, 3, this will be your B. Second case, 1, 2, 3, this will be your B. ठीक है, तो either of the two situations we will be getting. Okay, after that, what is check? Let's see. G and C face the same direction. I is third to the right of E and both face in same direction. Neither of them sits immediate next to A or H. तो A और H के आसपास नहीं बैठ सकते आपके I and E, right? And I has to be third to the right of E and both face the same direction. So you can see the only possibility such that they are third to the right of, I is third to the right of E will be something like this. That is I and E here or I and E here because neither of them can be seated neighboring your A or H. Similarly, इस वाले case में भी you will see the only possibility here I and E. And I and E. ठीक है, तो ये बन गया. After that, what is given? Let's check it out. G and C face the same direction. This is already done. ठीक है, यहाँ तक हो गया. D is second to the right of C, who is third to the right of F, and all three face in the same direction. So you can see D has to be second to the right of F, and D is second to the right of C, and C has to be third to the right of this person, right? Third to the right of F. So let's check it out, where can we place? So you can see this is a situation we are getting this, right? यहाँ पर हमें मिल रहा है, that is D has to be second to the right of C, who is third to the right of F. So you can see C is third to the right of F can be like this, ठीक है? C is third to the right of F can be like this and D is second to the right of C can be like this. And in this case, all of them will be facing the center. You can see यहाँ पर तीनों center में देख रहे होंगे. इस वाले सेकेंड वाले केस में वेयर शुड वी प्लेस, यू विल सी द ओनली पॉसिबिलिटी विल बी हियर. दैट इज, लेट्स सी वेयर, यहाँ पर आ सकता है 1, 2, 3, ये आ सकता है, बट यहाँ पर आई गेस सेकेंड वाले केस में वी विल नॉट बी एबल टू प्लेस. विल बी वी नहीं आएगा ना, नहीं आ सकता, बिकॉज यू कैन सी अगर ये वाला और ये वाला यूज किया देन यू डू नॉट हैव. सिमिलरली ये और ये यूज किया देन ऑल्सो वी डू नॉट हैव. दैट मीन्स सेकेंड केस इज इनवैलिड एंड द फर्स्ट वन विल बी द राइट आंसर हियर. निधि, वेरी गुड इवनिंग, आई एम ग्रेट, हाउ आर यू?
So you can see that the first case will be giving the right answer here. ठीक है, first case से आएगा. After that, what is given? Let's check it out. It is given G and B face in opposite direction. तो अब एक ही person है, that is your G. So G will be here. Now it is given F and B do not sit together. So F and B cannot be sitting together. तो F किधर है? You can see F and B are anyways not sitting together. I hope I am getting the right answer here. ठीक है, check करेंगे. तो F and B are anyways not sitting the right this one. Now G's immediate neighbors are facing the same direction. You can see G's immediate neighbors are facing the same direction. Not a problem here. G and C face the same direction. So G and C should be facing the same direction. C inside देख रहा है. That means G also will be facing towards the center here. And it is given G and B are facing opposite direction. So G is facing towards the center. So B will be facing away from the center. ठीक है, तो यहां तक आ गया. Now what we have to do is that I is third to the right of E and both face the same direction. ये ठीक है. यहाँ पर और क्या दे रखा था? F and B don't sit together. Okay, so F and B don't sit together. That is fine. Are we able to decide I and E here? I and E को कैसे आ रहा है? How do we decide I and E? I am not getting I. I is third to the right of E. So अगर दोनों बाहर देखेंगे तो अलग होगा, अंदर देखेंगे तो अलग होगा. G and B don't sit together. That is okay. F and B don't sit together. I guess we will not be able to find the direction of I and E here. I and E नहीं आएगा ना? Are you getting I and B? हाँ, not able to decide. B is not next to E. B does not sit next to E. ये दे रखा है क्या? अच्छा, B is not next to E. I am so sorry. I missed that information. Yes. So B does not sit next to E is given here. B who does not sit immediate next to E. मैं ये वाला पढ़ रही थी, right? So you can see B cannot be a neighbor of E. That means I will be here. And if I is here, that means E will be here. Now you can decide their this one direction, right? Because it is given that I has to be third to the right of E. So I is third to the right of E. That means E will be facing away from the center. And that is why I also will be facing away from the center because they were facing the same direction. Okay, so who are the ones who are facing this outside the center? You can see E is facing outside the center, B is facing outside the center, I is facing outside the center and H is facing outside the center. ठीक है, मैम इतना tough question है? नहीं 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 निधि, this is not a very tough question, this is a doable question. ठीक है, I hope this is clear to everybody. Please let me know, do we have any doubts in here? किसी को कोई भी doubt हो please बताइएगा. बिल्कुल रोमा, B and E cannot be seated together. That was the hint. Okay? चलो, ready for a good question? Ma'am, always your first case becomes valid. चलो, ठीक है. Let's go to the next question. Ready for the next one? Everyone? ठीक है? Everybody ready? So that is a good question, mains level question. We will quickly move. Okay? So next question on your screen, let's check it out. चलो, जल्दी से इसको try करो. Let's see. पजल्स मस्त है, बिल्कुल पजल्स आर ऑलवेज गुड. चलो इस क्वेश्चन को ट्राई करिए, लेट्स सी. ईजी था ना चंदू? यस, द क्वेश्चन वॉज वेरी वेरी इजी. ये वाला क्वेश्चन भी बहुत डिफिकल्ट नहीं है. इट्स अ इजी क्वेश्चन, डुएबल क्वेश्चन, अ गुड वन ऑल दो. चलो जल्दी से इसको ट्राई करो. मैम चाय पीने के कारण मेरी तबीयत खराब हो गई. क्यों निधि, क्या हो गया? चाय पीने से कैसे तबीयत खराब हो गई? केशव यस, लेट मी नो व्हाट हैपेंड. चाय में गड़बड़, मुझे पजल्स कम समझ में आते हैं. केशव देखो, पजल्स इज जस्ट अबाउट प्रैक्टिस.
जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही वो समझ में आएंगे। पजल्स किसी को समझ में नहीं आते हैं, वो स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन होता है। एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप आएगा, दूसरे स्टेप के बाद तीसरा स्टेप आएगा। तो जैसे आप स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन करते हो क्वांट में या किसी भी सब्जेक्ट में, वैसे यहाँ भी है। एक एक करके आपको कॉमन हिंट्स लेने हैं साथ में, ठीक है? तो जो हिंट जिससे कनेक्टेड है उसको साथ में लेते चलो। मैं बहुत ज़्यादा चाय पीती हूँ। नहीं निधि, ऐसा नहीं करना चाहिए। नथिंग इज गुड वेन टेकन इन अ लॉट ऑफ अमाउंट, राइट? बहुत ज्यादा अमाउंट में लेते हो तो वो कभी भी अच्छा नहीं होता है। स्क्रीन क्लियर नहीं है जीत, जस्ट इंक्रीज द क्वालिटी, राइट? क्वालिटी इंक्रीज कर दो। ओके चलो ट्राई करो इस क्वेश्चन को, जल्दी से ट्राई करिए, ठीक है? मैम कहाँ चली गई? अरे मैम यहीं पर है। निधि प्लीज टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, राइट? जो भी डॉक्टर ने बोला है उसको फॉलो करो, राइट? गेट दैट चेक्ड, दैट इज इम्पॉर्टेंट। तो पहले तबीयत सही करो, उसके बाद वी विल प्रैक्टिस, राइट? डोंट वरी। सो हेल्थ कम्स फर्स्ट, दैट्स एब्सोल्युटली राइट। अरे केशव मैम यहीं पर है। मैम रीजनिंग के लिए बेस्ट बुक बता दो। केशव अलग अलग बुक अलग अलग तरीके हैं, राइट? एक टॉपिक के लिए कोई पर्टिकुलर बुक नहीं मिलेगी। अब जैसे पजल्स के लिए मैं कहूँगी पजल मेनिया से अच्छी बुक नहीं होगी, ठीक है? नहीं हो रहा है मैम। पारस डोंट वरी, वी विल चेक, राइट? हम देखेंगे इसको किस तरह से करना है। तो मैं कह रही थी पजल्स के लिए पजल मेनिया इज द बेस्ट बुक दैट इज अवेलेबल, राइट? बिकॉज वी हैव अ लॉट ऑफ न्यू पैटर्न क्वेश्चंस इन देयर, डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चंस, न्यू पैटर्न क्वेश्चंस यू कैन फाइंड देयर। क्रिटिकल रीजनिंग के लिए एम के पांडे है, आर एस अग्रवाल है, बाकी अरिहंत पब्लिकेशंस, बीएससी पब्लिकेशंस, इनकी बुक्स भी ठीक होती हैं, बट हर बुक में थोड़ी बहुत एरर्स हो ही जाती हैं, राइट? देर इज नो पर्टिकुलर बुक दैट आई विल से फॉर अ वन टॉपिक। ओके श्रुतांशु हैज गिवन द अरेंजमेंट हियर। चलो ठीक है, चेक करते हैं आर वी गेटिंग द सेम अरेंजमेंट और नॉट। आर यू गाइज गेटिंग द सेम अरेंजमेंट? डन? तो सबका सेम आंसर आ रहा है क्या? ऐसा ही कुछ आ रहा है अरेंजमेंट जैसा श्रुतांशु बता रहे? ओके चलो एक काम करते हैं, इसको स्टार्ट करते, राइट? लेट्स सी दैट हाउ दिस हैज टू बी डन। नंबर सेम बट अरेंजमेंट नॉट डन, डोंट वरी वी विल चेक इट आउट, राइट? लेट्स सी दैट व्हाट हैज टू बी डन हियर। ओके डन? ओके चलो इसको स्टार्ट करें डूइंग। मैम इस क्लास के बाद आप कहाँ पढ़ाओगे? निधि मैं कहीं और नहीं पढ़ाती हूँ, आई टेक क्लासेस ओनली ऑन ऑलिव बोर्ड और वो भी सिर्फ ऑनलाइन, ठीक है? डोंट वरी। चलो लेट्स चेक। ओके लेट्स सी। अच्छा चलो शुरू करते हैं। सो एट टीचर्स आर सीटेड अराउंड अ सर्कुलर टेबल फेसिंग द सेंटर, दे वर चेकिंग सर्टेन आंसर शीट्स ऑफ देयर स्टूडेंट्स, ईच ऑफ देम हैड डिफरेंट आंसर शीट्स एंड नो टू पर्सन हैड द सेम नंबर ऑफ आंसर शीट्स, ठीक है? ऑलमोस्ट डन शेरिन। ओके लेट्स चेक, ठीक है देखते हैं। तो इस तरह का कुछ सीटिंग अरेंजमेंट है, वी हैव एट पर्सन, वन टू थ्री फोर
5, 6, 7 and 8. एक और सर्कल बना लेते हैं, जरूरत पड़ेगी तो यूज करेंगे. आई डोंट नो इफ वी नीड और नॉट, वी विल चेक इट आउट. ठीक है, सो 8 पर्सन आर टू बी सीटेड इन हियर. ओके, लेट्स सी. ओके, चलो ठीक है, लेट्स चेक. H was third to the left of the one who had 14 sheets. H and G were seated at a gap of one person. So you can see this can be utilized right now. That is, let's say H is third to the left of 14 sheets and H and G are at a gap of one. So you can see G can be this person or G can be this person. Either of the two situations. ठीक है, इन दोनों में से कोई एक situation हो सकती है. After that, what is given? The number of answer sheets with G was exactly opposite of the number of answer sheets with H. That is, if H has XY sheets, then G has YX number of sheets. And G and H have more than 10 sheets in here. Right? मतलब G के पास और H के पास 10 से ज्यादा sheets हैं. ठीक है? Now it is given, G had thrice the number of sheets as that with D, who was to the immediate right of B. So D has to be towards the immediate right of B and D has to be having 3 times of sheet, right? D ke paas kitna hai? D has to be, G has to be 3 times of D, right? It is given, G has to be 3 times of D. Isko likh lete hain, just a second. So it is given, G had thrice the number of D, right? So G is equal to 3 times of D, okay? And D, who was to the immediate right of B, the person opposite to B had 5 sheets. So B ke opposite aapka 5 sheets hona hai. Ab dekho, yahan par agar place karne ki koshish karenge, right? G hum already place kar chuke hai. It is given that G had thrice the number of sheets. So this has to be a multiple of 3. G ko hume 3 ke multiple mein place karna hai. And D was to the immediate right of B. Ab dekho, kis tarah ka arrangement banna hai yahan par. Dekho, is tarah se hoga, right? Dekho, D has to be immediate right of B. D has to be immediate right of B, कुछ इस तरह से आएगा. And B के opposite we have 5 sheets, so you can see 5 sheets has to be here, कुछ इस तरह से होगा. ठीक है, now A has squared number of sheets that was greater than 15 but less than 45. So you can see A के पास कितने sheets होने हैं, 15 से ज्यादा but 45 से less, and it has to be a square value. So you can see 16 can be there, right? Next square क्या होता है, 25 can be there. Next square क्या है, 36, 36 can be there. So 16, 25 or 36 can be the values for A. Okay, अब क्या दे रखा है, let's check it out. A was facing the person who had 12 sheets. तो A के opposite आपको 12 sheets वाले को बैठाना है, ठीक है? Okay, after that what is given? E had a prime numbered sheet. E के पास prime value है, ठीक है? Let's write it down. E is having prime number of sheets. Okay, prime में कुछ भी हो सकता है, 2, 3, 5, 7, anything. E and F had consecutive number of sheets. अब F और E consecutive होने हैं, मतलब plus 1, minus 1, ठीक है? वो होगा. तो E and F had consecutive number of sheets and B had twice the number of sheets as that with E. So B is equal to 2 times of E. ये भी एक information है that B has to be 2 times of E. Now A and B had consecutive number of sheets and were seated at a gap of 2. तो A and B should be having consecutive number of sheets. Now just check it out, right? यहाँ पर देखो, A की value कितनी है, 16, 25 या 36. तो B की value कितनी हो सकती है? You can see that B and A should be consecutive in nature and B has to be 2 times of something. That means you can see 16 and 36 will not be a legal value here. 16 and 36 जो है, वो legal value नहीं होगा, क्योंकि 16 के consecutive, we do not have a even value, right? So you can see that the value with A will be how much? It has to be 25. तो A के पास कितनी sheets होंगी? 25 sheets होंगी. Now B and A should be consecutive, right? You can see that either B can be how much? 24 or how much? 26, right? Either of the two situations. तो मतलब E का value कितना होगा? Because B has to be 2 times of E. So you can see that B can be either 12 or 13. But we know that E has to be a prime value. तो मतलब E का value कितना आ रहा है हमारे पास? E का value 13 आ रहा है. So that means E has to be 13 and B has to be 26. I hope this is clear to everybody. Are we clear till here? मैम 25 के लिए एक्सप्लेन करो. देखो 25 के लिए क्या दे रखा था रामाकृष्णा, इट वाज गिवन दैट ए शुड हैव अ वैल्यू दैट इज स्क्वायर. ओके, ए शुड हैव स्क्वायर नंबर एंड इट शुड बी ग्रेटर देन 15 बट लेस देन 45. सो द स्क्वायर वैल्यूज दैट आर इन दैट रेंज आर
16, 25 and 36, right? 16, 25 and 36. Now, if A is either 16 or 36, B, because A and B are consecutive, it cannot be a even value. Kyunki 16 ke consecutive kya hota hai? 15 hota hai, 17 hota hai. Neither of them is even because B has to be an even value because it is twice of something else, right? So, you can see that this has to be the situation here. ओके ये आपका कुछ सिचुएशन आएगा ओके सो यू कैन सी दैट वी कैन एब्सोल्युटली प्लेस इट तो इसको अभी नहीं करते हैं वी विल नॉट स्टार्ट फ्रॉम दिस पॉइंट इट्स बेटर टू स्टार्ट विद बी ठीक है बी से स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं दैट इज बी इज दिस पर्सन दिस इज योर डी एंड दिस इज योर फाइव राइट लेट्स ट्राई विद दिस हिंट नाउ बी हैज 26 दैट इज गिवन ठीक है ये तो हमारा आ गया कि बी का 26 है Now, A and B are at a gap of two sheets, right? A had a square value and A was facing the person who had 12 sheets and A and B had consecutive number of sheets and they were seated at a gap of two. So, you can see A can be this person or A can be this person, either of the two situations. A has 25 sheets, ye aapka aa chuka hai and it is given that A was facing the one who has 12 sheets. So, you can see 12 can be this person or 12 can be this person. फर्स्ट वाले केस में राइट व्हाट हैपेंड ट्रैकर व्हाट हैपेंड डू वी हैव अ प्रॉब्लम हियर आर वी हैविंग अ प्रॉब्लम कुछ समझ में नहीं आया मैम एक्सप्लेन ई देखो ई के लिए क्या था देखो ई के लिए ये बोला है दैट इज ए बी एंड बी शुड बी सच दैट इट हैज टू बी ट्वाइस ऑफ ई सो व्हेन यू गेट बी एज 24 एंड 26 बिकॉज ए इज कमिंग एज 25 ठीक है चंदू ए इज कमिंग एज 25 दैट मीन्स बी कैन आइदर बी 24 और 26 दैट मीन्स ई कैन आइदर बी 12 और 13 बिकॉज बी इज ट्वाइस इज दैट ऑफ ई सो इफ ई इज आइदर 12 और 13 इट वॉज ऑल्सो गिवेन दैट ई हैज टू बी अ प्राइम वैल्यू सो यू कैन सी दैट ई विल बी कमिंग एज 13 राइट बिकॉज दैट इज द ओनली प्राइम वैल्यू 12 तो प्राइम होता नहीं है दैट इज वाई ई विल बी 13 हियर ठीक है I hope this is getting clear, everybody. Please let me know if we have a doubt in here. अभी तक किसी को कोई doubt हो यहाँ तक please बताइएगा. Okay? So this is the kind of arrangement that we are getting right now. अब उसके बाद let's check whatever is given here. ठीक है? E and F had consecutive number of sheets. तो E के पास 13 है, so F can be how much? F can either be 12 or 14. Right? F के बाद 12 या 14 हो सकता है. ठीक है? So either in the first case, right? यहाँ पर देखो. F D का 12 आया राइट यू कैन सी D इज 12 दैट मीन्स इन द फर्स्ट केस F विल बी 14 फर्स्ट वाले केस में F 14 होगा यहां पर F अगर 12 है तो B के पास होगा ठीक है उसको हम प्लेस करेंगे वी विल चेक दैट आउट लेटर ओके लेट्स चेक और क्या दे रखा है H हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ द पर्सन हु इज हैविंग 14 शीट्स राइट फर्स्ट केस में देखो H हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 वेयर कैन वी प्लेस दैट You can see we have two possibilities for that, so we will check it out. And also H and G were seated at a gap of one person here. That is H and G are seated at a gap of one. So let's say agar H ko yahan par place kiya, 14 to ho sakta hai, but you can see that G will not be placed. So let's say if you place your H here, H is third to the left of 14, not a possibility. Here, let's say if you place your H here, H aur ye fir se aap place nahi kar sakte. That means the first case is invalid. ठीक है तो यू कैन सी फर्स्ट केस इज इनवैलिड हियर ओके निधि प्लीज डू नॉट टॉक अबाउट द थिंग्स दैट आर नॉट रिलेटेड टू द क्लास ठीक है यहाँ पर बातें मत करो इस तरह की बातें मत करो ठीक है प्लीज दैट्स जस्ट अ रिक्वेस्ट हियर एच से स्टार्ट नहीं कर सकते क्या ट्रेंडिंग कर सकते थे बट यू विल सी दैट देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स विच आर कनेक्टेड टू ए एंड बी राइट तो हमेशा वहां से स्टार्ट करो जहां पर मैक्सिमम पॉइंट दे रखा हो ठीक है मैम एफ कैन ऑल्सो बी 12 यस एब्सोल्युटली वी कैन टेक एफ एस 12 मैं फर्स्ट केस की बात कर रही थी राइट इन द फर्स्ट केस बिकॉज डी इज ऑलरेडी 12 एफ कैन नॉट बी 12 तो यहां पर एफ 14 हो जाएगा ठीक है सो फर्स्ट केस में एफ जो है वो 14 हो जाएगा बिकॉज डी इज ऑलरेडी 12 ओके आई होप दिस इज क्लियर अब सेकेंड केस में देखो वेयर कैन यू प्लेस योर एच एच हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 राइट सो लेट्स चेक इट आउट एच इज थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 सो एच कैन बी 12 दैट इज अ पॉसिबिलिटी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 ये हो सकता है एच हियर एंड थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 दैट इज ऑल्सो अ पॉसिबिलिटी एच हियर दैट इज 5 दैट इज नॉट अ पॉसिबिलिटी एच इज थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 कैन बी हियर एज वेल सो वी विल चेक दैट आउट लेटर ठीक है उसके बाद क्या दे रखा है लेट्स सी उसके अलावा कौन कौन सी चीजें हैं एक बार देख लेते ठीक है
द नंबर ऑफ शीट्स विद जी एंड एच. तो यहाँ पर जी और एच के बारे में फिलहाल हमें कुछ नहीं पता है. जी हैज टू बी 3 times ऑफ डी, दैट वी विल डू, राइट. ये हिंट अभी बचा हुआ है दैट जी हैज टू बी 3 times ऑफ डी. केशव देखो पूरा क्वेश्चन रिपीट करूंगी तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, राइट, बिकॉज अ लॉट ऑफ टाइम विल गो इन टू दैट एक्सप्लेनेशन ओनली. सो देयर इज जस्ट वन रिक्वेस्ट दैट एक बार फिर से क्वेश्चन को देख लेना, ठीक है. और अगर कोई पॉइंट अभी तक नहीं समझ में आया तो डू लेट मी नो, आई विल एक्सप्लेन दैट. कौन से पॉइंट में दिक्कत है वो बता दो तो मैं उसको रिपीट कर दूंगी. पूरा क्वेश्चन रिपीट करना बहुत टाइम ले लेगा, ओके. सो यू कैन सी इस तरह से होगा, ओके. चलो अब आगे चेक करते हैं वेयर शुड वी प्लेस. तो यू कैन सी कि पहला केस तो इनवैलिड हो गया, पहला केस इनवैलिड हो गया तो इसको हटा देते हैं यहां से, ओके. लेट्स जस्ट रिमूव इट फ्रॉम हियर. लेट्स सी व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज इन द सेकेंड केस. तो सेकेंड केस में जो पॉसिबिलिटी बन रही है उसको बना लेते हैं. लेट्स से दिस इज 12 26 बी, दिस इज योर डी, दिस इज योर ए 25 एंड दिस इज योर 5, ठीक है. अब एच को ट्राई करते हैं. एच इज थर्ड लेफ्ट ऑफ 14, एब्सोल्यूटली. सो यू कैन सी दैट एच हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14, कैन बी लाइक दिस. मान लो ये किया एच को, ही हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14, कैन बी लाइक दिस, दैट इज अ पॉसिबिलिटी. एंड एच एंड जी आर एट अ गैप ऑफ 1, सो जी कैन बी हियर. Now it was given that H and G should be having such that they have opposite number. कि अगर आपके पास H 12 है तो G will be 21. So you can see G can be 21 here. And if G is 21, that means 3 times of D will be G. So you can see D कितना होगा, 21/3, that is your 7. So in that case D will be 7 here, not a issue. अब यहाँ पर F को या तो 12 place करना था या फिर 14 place करना था. You can see either of the two situations can be there, that is F can be here also and F can be 14 as well. So we will check it out, ठीक है. सेकेंड वाले केस में लेट्स सी वेयर एल्स कैन बी प्लेस योर एच. एच हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14. अब एच को 5 कर नहीं सकते, एच को यहां कर नहीं सकते. इफ यू प्लेस योर एच हियर, लेट्स से इफ यू प्लेस योर एच हियर, अगेन यू विल हैव टू प्लेस योर जी हियर, विच इज नॉट अ पॉसिबिलिटी बिकॉज जी शुड बी ग्रेटर देन 10. दैट मीन्स ओनली वन केस इज पॉसिबल, दैट इज हियर, राइट. तो यही एक पॉसिबिलिटी बन रही है आपकी. अब यहां पर बच कौन रहा है, राइट. लेट्स चेक इट आउट. मैम जी को बता दो. देखो जी को हमने कैसे प्लेस किया है, इट वॉज गिवन दैट एच एंड जी वर सीटेड एट अ गैप ऑफ 1 एंड एच हैज टू बी थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14. तो यही एक पॉसिबिलिटी बन रही है, दैट इज एच इज थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ 14 एंड क्योंकि राइट हैंड साइड में डी ऑलरेडी है तो यहां पर जी आएगा. सो दिस विल बी योर जी. अब एच का अगर 12 है तो जी का 21 होना चाहिए. वाई, बिकॉज इट इज गिवन दैट द नंबर ऑफ पेपर्स विद एच एंड जी आर ऑपोजिट टू ईच अदर. अगर एच के पास एक्स वाई है तो जी के पास वाई एक्स होना चाहिए. सो एच हैज 12, सो जी विल बी 21. और जी अगर 21 है तो डी कितना होगा, डिवाइडेड बाई 3, बिकॉज जी इज हैविंग 3 times ऑफ डी, तो डी के पास 7 आ जाएगा, ठीक है. सो नाउ यू कैन सी द वंस दैट आर रिमेनिंग. अब कौन कौन बच रहा है यहाँ पर प्लेस करने के लिए. देखो ए बी हो गया, सी बचा है, डी इज देयर, ई इज रिमेनिंग, F is remaining, right? So these are the 3 persons who are remaining, C, E and F. अब और क्या क्या यहाँ पर hint है देख लेते एक बार, ठीक है. Let's quickly check it out. What is the hint that we are missing here? Let's quickly see. So G and H have more than 10 sheets, that is done. The person opposite to B has 5 sheets done. This is also done. A is for facing this one. E has prime number. E and F had consecutive numbers. That is okay, done. तो कौन सा पॉइंट मिसिंग है, एक कोई पॉइंट मिसिंग हो रहा है, छूट रहा है हमसे, एक बार चेक कर लेते हैं. सो नाउ वी हैव दिस वन, जी एंड एच हैड मोर देन 10 sheets, दैट इज ओके. एंड जी वॉज एग्जैक्टली ऑपोजिट टू द नंबर ऑफ एच, ये भी हम कर चुके हैं, ठीक है. जी हैड ट्राइज द नंबर ऑफ शीट्स विद डी, हु वॉज इमीजिएट राइट ऑफ बी. सो डी इज इमीजिएट राइट ऑफ बी, डन. बी द पर्सन ऑपोजिट टू बी हैज 5 sheets, डन. ए हैज स्क्वेर्ड नंबर, दैट इज ग्रेटर देन 15, ऑलरेडी डन. A was facing the person with 12 sheets, done. E has prime number of sheets, done. Now B had twice the number of sheets. ये भी हो चुका है, that is E and F had consecutive, ये भी हो चुका है. So okay, E has 13, so F can be 12, but F cannot be 12. हाँ ये देखो यहाँ पर एक problem हो रही थी, that is if E is 13, F has to be consecutive, but F cannot be 12. Why? Because H is already 12. That means your F has to be 14, तो F आपका यहाँ पर आ जाएगा, right? So now we are left to place your C and E. अब C और E को कैसे place करोगे? Let's quickly check it out, right? E के लिए क्या है? E has to be 13, so you can see E will be 13 here. और E 13 है, तो C आपका 5 आ जाएगा, right? So this will be the answer here.
G is opposite. हाँ G has to be opposite to what? No, G is opposite to H नहीं है. G and H के पास opposite numbers है. That was given. B has twice E. Yes, absolutely. B has twice as that of E. So E is 13. Place E. Absolutely. So you can place your E. That is E 13 will be here. And then we had this information that is C and E and F were consecutive because H is already 12. So F cannot be 14. Cannot be 12. So F will be 14. And that is why C will be 5. Are we clear, everybody, with this question? Please let me know if we have any doubts in here. So this was a good question, right? Achha question tha, mains level ka. Could be done easily. ठीक है? I hope this is clear. I started from H. Yes, absolutely. That's great. तो H के साथ state start किया होगा तो थोड़ा सा problem हुआ होगा. Time consuming. Yes, Jyotishmoy, that's absolutely right. That this is a mains level question. ठीक है? This is a mains level question. That is what I told you. How the second case is eliminated? Because in that you will not be able to place your H and G at a gap of 1. H has to be third to the left of 14 and your H has to be at a gap of 1 from G. That will not be placed. Okay. H and G can be interchanged. No, H and G's position cannot be interchanged. The number of this one has to be changed. Okay. Time zyada laga. Chalo, koi baat nahi. It's okay. This was a mains level question. Okay. Thank you so much, Chandu. Everybody clear with this? Should we attempt this question or just skip? Ayush, agar mains mein hai, toh karna hi padega na. This was a doable question. Aisa kya tha isme jo hum nahi kar sakte? Okay? So I hope every question is clear to everyone, right? Now we will be having the homework question. Hum ab homework question ko dekhenge ki kal kis kis ne answer kiya tha. Bahut logo ne answer diya tha kal ke question ka. Okay? Very, very good. Chalo. हाँ, this is easy as compared to the mains level. तो mains level के हिसाब से ये थोड़ा सा easy था. इतना भी कोई difficult नहीं था, है ना? तो चलो, let's quickly check out the homework for yesterday. तो किस किसने answer दिया था? Milesh, thank you so much for the comments in here. Hema, Paras, Srishti, Trekker, Aditya, Ashwini, Priya, Shubham, Shubhashish, Sanjay, Devashish, Nisha, अश्विनी, स्टडी वेव, मनीषा, गायत्री, शुचि, सुकन्या, अभिषेक, स्नेहा, राजा, स्वप्ना, अर्पिता, वेरी गुड इवनिंग, नागाराजू, मंजीत, द वॉरियर, पूजा, हरि, वर्षा, ड्यूक, दर्शिनी, अबुधूत, श्रुतांशु, रूपल, स्वामी, दिनेश, शारदा, अमन. एब्सोल्युटली ग्रेट वर्क गाइस. अब आज के क्वेश्चन का भी आपको आंसर देना है, राइट? वी हैव अ इजी क्वेश्चन. केशव मैम, हिंदी भी बोलिए. बिल्कुल हिंदी बोलती हूँ मैं केशव. ऐसा तो नहीं है कि मैं सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश बोलती हूँ. तो जहां भी डाउट होता है ना केशव, तो प्लीज मुझे बताना, मैं एक्सप्लेन जरूर कर दूंगी. ओके, सो यस, तो यू कैन सी दैट दिस इज योर गोल्ड बैच. अब ये आपका गोल्ड बैच है, वेयर द क्लासेस आर ऑफ 2 आवर्स, सो यू कैन चेक इट आउट. तो बेसिक से लेके पूरा एकदम एंड तक सब कुछ कवर किया जाएगा, राइट? फ्रॉम द वेरी बेसिक टू एब्सोल्यूट एडवांस लेवल एवरीथिंग विल बी क्लियर्ड. एंड दिस इज फॉर प्री एंड मेंस. तो अगर SBI PO आप क्वालिफाई करना चाहते हो, दिस इज अ पर्टिकुलर बैच विच विल हेल्प यू आउट इमेंसली, बिकॉज वी हैव अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस. क्योंकि हर एक क्लास 2 आवर्स की है, राइट? सो वी विल हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस इन हियर. 160 hours of live classes and live practice sessions and the access to the mocks as well. So do check it out. And if you want to purchase anything on Olive Board, you can always use my code Nikita. Okay, NIKITA. And also guys, this one, that is, it's better to go for the Banking Super Elite rather than going for a separate batch. So separate batch purchase karne se acha hai ki combo plan ke liye jao, which gives you the access to all the courses, all the mocks, all the LPS, all the tests, whatever is there in the website, right? Whatever is there on the Olive Board related to your banking and insurance examinations will be covered under this, right? So do check it out. And again, use my code Nikita. Kuch bhi purchase karna ho Olive Board pe, you can always use the code Nikita here. Okay? So this is for your homework. Let me remove myself from the screen taki pura question yahan par dikh jaye. Okay? So this is for your homework, guys. ओके, अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इसमें. सो दिस इज एब्सोल्युटली डायरेक्ट इन हियर. डू चेक इट आउट. ओके, हाँ, एवरीथिंग चंदू, एवरीथिंग, एनीथिंग दैट यू वांट टू परचेज ऑन ऑलिव बोर्ड, सब चीज पे आपका कोड लग जाएगा निकिता. मैम, टेलीग्राम नहीं है क्या PDF के लिए? केशव, बिल्कुल है, तो ज्वाइन करो ये ग्रुप रीजनिंग बाय निकिता. यहां पर आपको टेलीग्राम पे PDF मिल जाएंगे.
I liked the video and later watched the session. Okay, thank you so much. So I hope everybody is clear with everything here. ठीक है, तो ये आपका homework का question है, जरूर से इसका answer mention करना. चलो, so thank you so much guys. If you enjoyed the session, please push the like button. तो like button जरूर दबा देना and share it with your friends as well. I hope you are enjoying this particular series that we are having, right? RRB के लिए जो ये सीरीज चल रही है ये आपको अच्छी लग रही होगी, राइट? सो ऑल दोस हु आर न्यू टू दिस चैनल, प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल. इफ यू लाइक द सेशन प्लीज पुश द लाइक बटन एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एज वेल. अगेन मंडे को हमारे कुछ और क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, विल चेक इट आउट एंड डू नॉट फॉरगेट टू मेंशन द आंसर इन द कमेंट सेक्शन. तो आज कमेंट सेक्शन में बिल्कुल आंसर पोस्ट करना. मैम डाउट पूछ सकते हैं क्या टेलीग्राम में? बिल्कुल केशव. तो ऑल दोस हु वांट टू हैव अ चैट और कन्वर्सेशन विद मी, जॉइन माय चैनल दैट इज रीजनिंग बाय निकिता. ठीक है, रीजनिंग बाय निकिता ये आपका चैनल है. ओके, दिस इज द चैनल दैट वी हैव ऑन टेलीग्राम. हाँ चलो, सारे लाइक करके जाओ. बिल्कुल, तो लाइक करके जाना तो बनता है. सो थैंक यू सो मच गाइज, आई विल सी यू अगेन ऑन मंडे विद अनदर सेशन. प्लीज टेक केयर, हैव अ हैप्पी संडे अहेड. थैंक यू सर सो मच, प्लीज टेक केयर, स्टे सेफ.